قرآننا نور يضيء طريقنا قرآننا يا قوم مصدر عزنا قرآننا كان الأساس لمجدنا قرآننا أضحى السبيل لنصرنا يا إخوة الإسلام هيا إلى الأمام بالعزم والإقدام بصحبة القرآن يا إخوة الإسلام هيا إلى الأمام بالعزم والإقدام بصحبة القرآن بصحبة القرآن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد بزرگان محترم ہمارے دوستوں نے آج مجھ سے یہ حکم کیا ہے کہ میں مسئلہ طلاق کے بارے میں آپ سے آج کچھ باتیں کروں مسئلہ طلاق کیا ہے اگر اس کو چھیڑیے تو بات بہت لمبی بنتی ہے بہرحال طلاق کے معنی ہے رشتہ نکاح کا توڑنا نکاح کے رشتے کے ذریعے ایک مرد عورت کے درمیان جو تعلق پیدا ہوتا ہے اس تعلق کو توڑنے کا نام طلاق ہے بشرطے کہ یہ مرد اپنی طرف سے اس کو توڑے تو مرد یعنی شوہر اگر رشتہ نکاح کو اپنے طور پر توڑ دیتا ہے تو یہ طلاق ہوتی ہے اس کے لیے کچھ مخصوص الفاظ ہیں الفاظ کی بھی دو قسمیں ہیں کچھ الفاظ صریح ہیں کچھ الفاظ کنایا ہے صریح تو وہ ٹرمز ہیں جو طلاق کے لیے وضع کیے گئے ہیں اور کنایا وہ ہیں جو براہ راست طلاق کا مفہوم نہیں بتاتے لیکن نتیجے کے طور پر اس سے طلاق سمجھ میں آتی ہے ایسے الفاظ کو طلاق کنایا کہتے ہیں عام طور پر طلاق کے الفاظ کنایا نیت کے محتاج ہوتے اگر کہنے والے کی نیت اس سے طلاق کی ہے تو طلاق مراد لی جاتی اور اگر کہنے والے کی نیت اس سے طلاق کی نہ ہو تو طلاق مراد نہیں ہوتی کنایات طلاق میں بھی بعض اوقات بعض الفاظ کا استعمال مفہوم طلاق میں اتنا غالب ہو جاتا ہے کہ وہاں ضرورت پوچھنے کی نہیں رہتی کہ تمہاری نیت کیا ہے جیسے لفظ حرام کا استعمال یا بعض علاقوں میں چھوڑ دیا کا استعمال یا بعض علاقوں میں جواب دیا کا استعمال ہے عربی میں بتتن بطلتن حرامن اس طرح کے الفاظ کا استعمال تو مخصوص الفاظ جو طلاق کے لیے ہی بنائے گئے ہیں ان کو الفاظ صریح کہتے ہیں اور جن الفاظ میں مفہوم طلاق کا احتمال ہے اور کسی دوسرے مفہوم کا بھی احتمال ہے اس کو الفاظ کنایا کہتے ہیں کنایا کے الفاظ سے طلاق واقع ہوتی ہے جبکہ نیت ہو نیت اگر نہیں ہو تو طلاق واقع نہیں ہوتی بعض اوقات الفاظ کنایا کا استعمال طلاق کے مفہوم میں کسی خاص عرف میں کسی خاص رواج میں اتنا غالب ہو جاتا ہے کہ آپ اگر چاہیں کہ عام طور پر اس سے طلاق ہی مراد لی جاتی ہے تو ایسی صورت میں اس لفظ میں نیت کی ضرورت نہیں رہتی بعض اوقات قرینہ مؤثر ہوتا ہے جس کو سرکمسٹانشیل ایویڈنس کہتے ہیں قرائن کی شہادت کہتے ہیں قرینہ کبھی حال ہوتا ہے قرینہ کبھی مقال ہوتا ہے کبھی گفتگو میں کوئی ایسا قرینہ موجود ہوگا عورت کہتی ہے کہ مجھے طلاق دے دے اس نے کہا جا تجھے میں نے حرام کیا عورت کا جا تو نکل جا جا تجھے میں نے
निकाल दिया, जा तुझे मैंने छोड़ दिया, जा तुझे मैंने जुदा कर दिया। औरत का मुतालबा है और सवाल के जवाब में ये बात कही जा रही है। बस ये सवाल जो अल्फाज में आए हैं, ये सवाल दलील है इस बात की कि आगे आने वाला लफ्ज अगरचे तलाक का नहीं, लेकिन जो लफ्ज इस्तेमाल हो रहा है वो लफ्ज उसके मफहूम को मुतय्यन करता है। ये करीने लफ्जी हुआ। और कभी हालात ऐसे पैदा होते हैं जिन हालात के नतीजे में, जिन हालात के नतीजे में शौहर ने ये कहा कि खबरदार खबरदार तू घर से ना निकलना, घर से अगर घर से निकली तो मैं तुझे छोड़ दूंगा, मैं तुझे तलाक दे दूंगा, हो गई बात। ये तो किस्सा खत्म। उसके बावजूद औरत घर से निकल गई। अब घर पर निकल, घर से निकलते ही वो कहता है जा मैंने तुझे छोड़ दिया, जा मैंने तुझे जवाब दिया, जा मैंने तुझे अलग कर दिया। औरत के उस अमल के नतीजे में ये कहता है, औरत के उस अमल को पहले वो अलाहिदगी की बुनियाद बता चुका है, ये सूरत हाल बताती है कि उसकी नीयत उससे तलाक की है। तो कभी हाल और कभी मकाल, कभी अल्फाज और कभी कैफियत इस बात की गवाही देते हैं कि लफ्ज़ मुराद। लफ्ज़ सरीह जहाँ तक है उसके लिए तलाक का लफ्ज़ है, तलाक दिया, तलाक, तलाक का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। ये लफ्ज़ सरीह है, दरअसल ये टर्म है जो इस मफहूम के लिए बनाया गया। तलाक असल में है क्या? सबसे पहली बात ये समझना चाहिए कि निकाह का रिश्ता, और बहुत साफ साफ तरीके पर समझ लेना चाहिए ताकि जहन से बात निकल जाए। चाहे हिंदू कस्टम हो या ईसाइयों का मजहब हो, इन लोगों ने निकाह को जिंदगी भर का रिश्ता तसव्वुर किया है। इस्लामी नुक्ते नज़र से निकाह एक मुआहदा है, निकाह एक मुआहदा है। बेशक इस मुआहदे को एक मजहबी तकद्दस हासिल है, इसलिए कि इस मुआहदे के ज़रिए इंसान एहसान हासिल करता है। एहसान अलिफ हा साद अलिफ नून, एहसान यानि कलबंद होता है, यानि अपनी इज्जत व इस्मत की हिफाजत का इंतज़ाम करता है। एक शख्स अपने किरदार की हिफाजत का इंतजाम करता है। निकाह के जरिए एक मर्द और एक औरत दोनों क्या करते हैं साहब? अपने किरदार और अपने अमल की हिफाजत करते हैं, बुराई से अपने को बचाते हैं। निगाहों में उनके इस्मत और आबरू और शर्म हया का पहलू पैदा होता है। ये निकाह का एक बुनियादी मकसूद है। वरना कुरान ने बार बार इसको बताया है कि साहब अपने नफ्स की ख्वाहिश को और महज लज्जत नफ्स को वक्ती तौर पर पूरा करते रहना और छुप छुप कर यारी करते रहना या खुलकर बुराई करते रहना, इन तमाम फितनों से बचाने के लिए अल्लाह ताला ने निकाह का इंतजाम किया। निकाह का एक दूसरा मकसद है मुआनसत। एक औरत और मर्द एक दूसरे के लिए अनीस, एक दूसरे के हमदम, एक दूसरे के गमखार होते हैं। खुद कुरान ने कहा ले तस्कुनु इलैहा, ताकि उससे तुम्हें सकीनत मिले, इत्मीनान मिले। तो निकाह से दो फायदा सामने आया आपको, एक तो इत्मीनान और सुकून कल्ब हासिल होता है एक मर्द को औरत के साथ, एक औरत को मर्द के साथ, जबकि दोनों का एक मुआहदा हो चुका है। दूसरे निकाह का फ़ायदा है हिस्न कला तहफ़्फ़ुज़ यानि इस्मत व आबरू की हिफाजत का इंतज़ाम। ये दो बुनियादी फायदे। अब अगर निकाह हो तो गया लेकिन इत्तेफाक से मिजाजों में मुनासिबत नहीं, मिजाजों में मुनासिबत नहीं, यानि मियाँ ये महसूस करता है कि मेरे दिल में बीवी की वो मोहब्बत नहीं है जिससे हम दोनों एक दूसरे के लिए बाईस सकीनत और बाईस उन्स बन सकें, है फितरी और तबाई बात है। या बीवी ये महसूस करती है
कि मैं अल्लाह की सरहदों को इस शोहर के साथ रहकर कायम नहीं रख सकती। इकामत हुदूदुल्लाह, अल्लाह की सरहदों को कायम रखना दोनों मियां बीवी के लिए बाहम दुश्वार है। मैं अपने तजुर्बात की रोशनी में कहता हूं कि कभी भी इस मसले को जिद का मसला नहीं बनाना चाहिए। बाद दफे शौहर साहब अपनी अनानियत और अपनी नफसानियत और अपनी जिद में आकर, हालांकि औरत कह रही है नहीं निभ सकता, वो भी महसूस करते हैं नहीं निभा सकते, मोहब्बत जब तक दिल में ना हो एक दूसरे की, या कम से कम अगर मान लिए मोहब्बत ना हो, तुम में इस जब्त की सलाहियत हो कि अपनी तबीयत के खिलाफ भी अपनी बीवी की बाज बातों को गवारा करके तुम खुशगवार इज्दवाजी जिंदगी गुजार सको। मर्द में यह खास कर खूबी होनी चाहिए, खास कर यह खूबी मर्द में होनी चाहिए, तुम कवाम हो। लेकिन अगर मर्द इसकी सलाहियत नहीं पाता या मिजाज में इतना बोध और इतनी दूरी है कि दोनों एक दूसरे से जुड़कर एक दूसरे को अंगेज करके जिंदगी नहीं गुजार सकते, तो इस्लामी नुक्ता नजर यह है कि इस शादी का तकद्दस बाकी नहीं रहता, निकाह अपने मकासिद से खाली हो गया, और जो अमर अपने मकसद से खाली हो जाए वो कायम रहने के लायक नहीं रहती। पहली बात, यानी खूबसूरती से आपस में निभाह करना, अगर थोड़ी बहुत खिलाफ तबा बात हो तो उसको भी अंगेज कर जाना, जैसे भी हो एक दूसरे को निभाह कर चलना, ये बेहतरीन उसूल जिंदगी का है। इसको कुरान इमसाकुम बेमारूफिन से ताबीर करता है, यह है इमसाक बिल मारूफ। और दूसरी शक्ल कि अब निभाह हो नहीं रहा है, अब बिला वजह मर्द साहब जबरदस्ती उस औरत को अपने गले में फांसे हुए हैं, या बाद दफे औरत बाद कानूनी फवायद के जरिए मजबूर कर देती है कि शोहर खामखा उसको लटकाए रहे। कुरान ने कहा कि नहीं नहीं, कुरान की एक इबारत से मफहूम होता है, कुरान कहता है कल मुअल्लका मत बनाओ बीवी को, लटका कर मत रखो, न वो बीवी वाली मालूम हो, न वो शोहर वाली मालूम हो, न बे शोहर की मालूम हो, तज़रूहा कल मुअल्लका, लटकाई हुई पोजीशन में उसको मत छोड़ो। कि साहब वो हमेशा हैंगिंग पोजीशन में है, न उसको कहा जा सकता है ज़ात ज़ौजिन कि ये शोहर वाली, न कहा जा सकता है कि ये बेवा है ईम है, ये भी नहीं कह सकते। कोई एक क्लियर फैसला लो, निभाह हो सकता है तो निभाह करो, चाहे तुमको अपने जहन पर कितनी तकलीफ उठाना पड़े, नहीं हो सकता है तसरीहुम बेहसान, फिर उसको हुस्न खूबसूरती के साथ अलहदा करो। ये इस्लाम की तालीमात की खास खूबी है कि इस्लाम जुदाई जैसे मसले को भी एहसान के साथ पूरा करने को कहता है, कहता है अलहदगी भी हो तो हुस्न के साथ हो, खूबसूरती के साथ, जुल्म और ज्यादती के साथ, शर और झगड़े के साथ, लड़ाई और हंगामे के साथ ना हो। यूं समझना चाहिए दोनों को, इस हकीकत का एतराफ करना चाहिए कि साहब जब तक मुमकिन था हमने इत्मीनान के साथ जिंदगी गुजारी, चूंकि अब मारूफ के साथ, अब दस्तूर के मुताबिक, कायदे के मुताबिक हम दोनों के दरमियान निभाह के इम्कानात नहीं हैं, इसलिए हम दोनों एक दूसरे से अलहदगी का फैसला करते हैं। अब इस सिलसिले में बात बातें और कुरान शरीफ में कही है। कुरान में एक जगह ये फरमाया गया, अगर औरत की नाफरमानी का खतरा हो, मर्दों से खास कर कहा गया आप कवाम हैं ना, आप जिम्मेदार हैं, औरतों को कुछ हकूक रखे गए हैं, मर्दों को यह कहा गया कि अगर आप अपनी बीवी को नाफरमान महसूस करते हैं कि वो आपकी बात नहीं मानती, कहे पर नहीं चलती, तो क्या कीजिए? कहते हैं एजू हुन्ना, पहले उनको समझाइए, पहले उनको समझाइए, वाज कीजिए, समझाइए। वाज के माना है ऐसी बात कहना जो दिल को नरम करे, तो ऐसी बात करो जिससे औरत के दिल में नरमी पैदा हो। समझाने का मतलब ये नहीं कि उसको आप ताना दो
تشنی دو, اس کے کلیجے پر برچھی مارو, یہ نہیں ہے سمجھانے کا مطلب. فعذوہن, ان کو سمجھاؤ, نرمی سے بات کرو, پیار سے بات کرو, ملاطفت کی بات کرو. عورت کے جذبات کو, عورت کے جذبات کی اور اس کے اندر اس کی انا کی تسکین کا اگر کوئی ذریعہ نکل سکتا ہے تو نکالو, سمجھاؤ. آخر کیا دشواری ہے اس کو, سمجھا بجھا کر اس کو اپنے ساتھ لاؤ. تم مرد ہو, تمہاری دانشمندی کا تقاضا یہ ہے کہ تم سمجھا. اگر اس پر بھی کام نہ چلے لیکن اگر محبت کا تھوڑا سا بھی کوئی تھوڑی سی چنگاری بھی ہے, فہجروہن, بستر الگ کر لو. مگر لکھا ہے کہ کمرے سے نہیں نکال سکتے, یہ نہیں کہ اس کو باہر نکال دیا آپ, ایک کمرے میں ہیں آپ دونوں میاں بیوی, بستر الگ کر لیا, تھوڑا اس کو احساس ہو. تو جناب کہتے یہ ہیں کہ ان کو تھوڑا بستر الگ کر لیا, اس سے تنبہ ہوگا. اس کے باوجود اگر عورت نافرمانی پر ہے تو کہتے ہیں تھوڑی بہت تادیب کر سکتے ہو. تادیب کا مطلب تادیب ہے, تادیب کا مطلب تعذیب مت سمجھ لیجیے. اس کی مثال مفسرین نے دی ہے جیسے رومال ہوتے ہیں ہم لوگوں کے پاس, رومال سے یوں مارنا, یہ مسواک ہوتی ہے اس سے یوں کر دینا, یہ ہے تادیب. وہ بھی الگ الگ معاشرے کا الگ الگ حکم ہوگا. یہ مار پیٹ کا معاملہ اتنا سخت ہے کہ ہمارے آقا و مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اجازت تو دی کہ آدمی طلاق دے دے, اس کی اجازت دی کہ طلاق دے دے, اس کی اجازت نہیں دی کہ بیوی کی پٹائی کرے. ایک صاحب تشریف لائے, انہوں نے کہا یا رسول اللہ میری بیوی بڑی زبان دراز ہے, بولنے میں بہت تیز ہے, اس قدر بولتی ہے, اس قدر مجھے عاجز کرتی ہے, مجھے اجازت دیجئے کہ میں اس کو کبھی کبھی پیٹا کروں, غصہ آ جاتا ہے کبھی کبھی ماروں اس کو. فرمایا کہ نہیں, مار نہیں سکتے. کہا یا رسول اللہ بڑی زبان دراز ہے, اس کی زبان کی ایزا رسانی سے میں پریشان رہتا ہوں, اس لیے تھوڑی اس کی پٹائی ضروری ہے. آپ نے فرمایا کہ اگر بہت زیادہ زبان دراز ہے, تم سے نہیں نپتی, تو مار نہیں سکتے ہو, جا کے طلاق دے دو. کیا فرمایا حضور نے کہ طلاق دے دو لیکن بیوی کو مار نہیں سکتے. وہ بیچارے کا دوسرا پرابلم تھا, انہوں نے کہا حضرت طلاق کیسے دوں, مجھے اس سے محبت بھی بہت ہے. تو آپ نے فرمایا کہ اگر محبت ہے تو اس کے زبان کی ایزا پر صبر کرو, اس کے زبان سے جو تکلیف پہنچتی ہے محبت میں تکلیف جھیلنی پڑتی ہے. محبت تو میٹھے میٹھے حلوے کا نام نہیں ہے, کچھ کڑوے کڑوے تھوتھو کا نام بھی ہے. تو فرمایا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ پھر تم اس کی زبان کے ایزا پر صبر کرو, اسے برداشت کرو. تو اتنی سخت بات ہے. بہرحال تو آپ تھوڑی بہت تادیب سمجھا کے کام چلائیے. اس پر بھی اگر تعلقات میں سلجھاؤ نہ پیدا ہو اتنے مرحلوں سے گزرنے کے بعد بھی, تب قرآن کہتا ہے فَبْعَثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا. اب چوتھا راستہ یہ ہے کہ ایک سالس ادھر سے اور ایک سالس ادھر سے, ایک پنچ ادھر سے اور ایک پنچ ادھر سے مقرر کر دی, دونوں ایک دوسرے کا جائزہ لیں گے, اور جائزہ لے کر معاملات کو سدھارنے کی کوشش کریں, معاملات کو سلجھانے کی کوشش کریں. حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ کی رائے یہ ہے کہ یہ دونوں حکم با اختیار ہوں گے, چاہیں گے تو جدائی کر دیں گے اور چاہیں گے تو ملاپ کا فیصلہ کر دیں. حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کا خیال یہ ہے کہ یہ سالس سالس ہوں گے, کوشش کر کے مصالحت کرانے کی صورت نکالیں گے. اگر مصالحت کی صورت نہیں نکلے گی, اگر مصالحت کی صورت نہیں نکلے گی اور تو فریقین کو علیحدگی کے لیے کہیں گے,
अगर अलहदगी पर वो राजी नहीं हुए तो जबरदस्ती अलहदगी नहीं कर सकते, फिर ये रिपोर्ट काजी को दे देंगे, काजी समझेगा कि क्या करें क्या नहीं करें, मगर इन सालिसीन को ये इख्तियार नहीं है कि वो शोहर की तरफ से तलाक वाक़े कर दें। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के कायल हैं कि शोहर तलाक के वो सालिस तलाक वाक़े कर दे सकते हैं, बशर्ते कि दोनों मुत्तफिक हों, बइत्तेफाक़ राय। अवलन तो मसला यहाँ पर ये टेढ़ा हो गया है कि आजकल जो सालिस मुकर होते हैं वो सालिस नहीं वकील होते हैं। शौहर ने अपने खानदान वालों में से किसी एक को और बीवी ने अपने खान, दोनों एक दूसरे के वकील हैं, और वकील साहिबान को तो लड़ने में मजा आता है, मामला चुकाने में मजा कहाँ आता है। इसलिए आम तजर्बा यह है कि सालिसीन जो दोनों फरीक मुकर्रर करते हैं बतौर खुद, वो मसले का हल नहीं कर पाते। इसलिए हमारा रुझान ये है कि काजी को खुद मुकर्रर करना चाहिए सालिसीन। अगर फरीकैन के अंदर तनाज़ा गहरा हो और मामलात मियां बीवी के ऐसे हैं जो हर मामला सबूत के दायरे में नहीं आ सकता है, ये बहुत बड़ी पेचीदगी है, मियां बीवी के सैकड़ों मामलात जो हैं जो निजी कमरों में होते हैं, उनको अगर हम गवाह और शहादत और सबूत के पैमाने पर तोलना चाहें नहीं तोल सकते, अब मसला अपनी जगह रह जाता है। तो यहाँ मुकदमा जीतने का सवाल नहीं है, मसला हल करने का सवाल है। तो दुश्वारी कहाँ पर पैदा होती है, दुश्वारी कहाँ पर पैदा होती है लोगों, कि मुकदमा तो कोई जीत जाएगा या कोई हार जाएगा, मसला हल नहीं होगा। तो मसला हल करने के लिए ही सालिसीन का तकर्रुर किया गया कि कोर्ट कचहरी में तो बात कानूनी रहती है और सालिस अपने आपस के अंदर के माहौल के रहते हैं, वो अंदर के माहौल में बहुत सी ऐसी बातों को मालूम कर लेते हैं जो कोर्ट में दायरे सबूत में आकर मालूम नहीं हो सकती। इसलिए खुद बाद हालात में हिंदुस्तान में के मौजूदा हालात में बाद औकात खुद मुझे भी फिक्हे मालिकी पर अमल करना पड़ता है। बाद मुकदमात ऐसे हैं जिसमें दिल में ये बात, दिल कहता है कि ये मामला निभने वाला नहीं, सबूत पे चीज़ मिलती नहीं, मैं सालिस मुकर्र करता हूँ, बाद औकात सालिस को इख्तियार देता हूँ कि तुम चाहो तो फिक्हे मालिकी की तमाम शराइत की रियायत करते हुए तलाक नाफिज कर सकते हो या मेहर माफ कर सकते हो, जैसा कि उसूल शरह मुख्तसर खलील दरदीर में तफसील के साथ लिखा है, मैंने इसको एक रसाले की शक्ल में लिख दिया है, उसकी रोशनी में मैं इख्तियार देता हूँ। बाद औकात ऐसी नौत आती है, एक अकवा मामला ऐसा पेश आया कि मुझे ज़िंदगी भर उसका अफसोस रहेगा, कानून की रोशनी में मैं उसका फैसला जो करना था वो मैंने किया, लेकिन मसले का हल नहीं था, नतीजा ये कि बड़ी पेचीदगी पैदा हुई। ऐसा होता है। तो जनाब कुरान ने इस बात को मगर वादे किया, जो जिनको सालिस मुकरर किया जाए उन पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी, कहते हैं इन यरीदा इस्लाह युवफ़िकिल्लाहु बैनहुम, बहुत अच्छी बात फरमाई गई, इन यरीदा इस्लाहन, अगर दोनों सालिस खलूस दिल से सुलह जोई के तालिब रहेंगे तो कितना ही मियां बीवी दूर क्यों ना हो, अल्लाह दोनों के दिलों को जोड़ दे। और अगली बात एक कही गई है, वो हमारे सुप्रीम कोर्ट ने और आजकल की जो हमारी हिंदुस्तान की जर्नलिज्म है उसने बहुत हंगामा किया कि तलाक हो जाएगी तो औरत कहाँ जाएगी, फुटपाथ पे पड़ी रहेगी। वो पता नहीं कितने फुटपाथ बम्बई के और कलकत्ते के देखे गए, कहीं पर सिर्फ तलाक वाली औरत तो नज़र आई नहीं। साहब आप लोगों ने देखी हो कहीं तो बताइए कि तब तलाक वाली औरतें फुटपाथ में पड़ी हों। लेकिन अल्लाह ताला ने एक बात अजीब कही, कहते हैं वही तफर्रका, यही प्रॉब्लम है ना कि तलाक के बाद फिर दोनों का उस औरत का माशी मसला कैसे हो लोग, कहते हैं वही तफर्रका युग्निल्लाहु कुल्लम मिन साअती, सरीह आयत मौजूद है, वही तफर्रका युग्निल्लाहु कुल्लम मिन साअती, अगर दोनों एक दूसरे से जुदा भी हो जाते हैं नतीजा इतलाक ही पर पहुंचता है, नतीजा अलाहिदगी ही पर पहुंचता है, युग्निल्लाहु कुल्लम मिन साअती, फिर अल्लाह उन दोनों में से हर एक को एक दूसरे से बेनियाज फरमा देगा। न मर्द
عورت کا محتاج رہنا, وہ عورت اس مرد کی محتاج رہے گی. اللہ دونوں کے غنا کا انتظام کر دے گا, دونوں کو غنی بنا دے گا. وہیں یہ تفرقہ یغن اللہ کل من ساعتہ. لوگوں, ان سارے مرحلوں سے گزرنے کے بعد بھی اگر ثالثی والثی سب ہو گئی اور پھر بھی معاملہ نہیں سلجھا, ان سارے اسٹیجز سے گزرنے کے بعد بھی اگر معاملہ نہیں سلجھا, تب آخری درجے کی مجبوری کی چیز طلاق ہے. آپ سب ماشاء اللہ پڑھے لکھے لوگ ہیں, سمجھدار لوگ ہیں, اس بات کو آپ کو پہنچانا چاہیے لوگوں تک. یہ بلا سوچے سمجھے اور ایک جذباتی انداز میں جب چاہا طلاق دے دیا. ویسے بعض لوگ آ کے مجھ سے کہتے ہیں کہ مولانا صاحب غصے میں طلاق دے دیے. میں ان سے کہتا ہوں کہ بھائی طلاق تو غصے ہی میں دی جاتی ہے, کوئی محبت میں نہیں دی جاتی. لیکن تم مرد ہو, پاگل ہو, تم اپنے دماغ پہ قابو کیوں نہیں کر سکتے؟ غصے میں کبھی جاتا فلاں کو قتل کر دیں تو ہر ایک کو تو آدمی قتل نہیں کرتا پھرتا ہے. ہو سکتا ہے کہ غصہ اندر پیدا ہو, لیکن مرد کو اللہ نے قوام بنایا کہ سوچ سمجھ کے کام کر. اور زندگی, جب شادی کرنا آتا ہوتا ہے تو رشتہ طے کرنے میں کتنا ٹائم لیتے ہو؟ لڑکی دیکھیں گے, فلاں کریں گے, کتنا گھوڑا جوڑا ملے گا, کتنا روپیہ ملے گا, کتنے مرحلے طے کراتے ہو. اور یہاں پر جناب والا, جب چھوڑنا ہوا تو لگتا ہے کہ بس کچھ نہیں, جب جی میں آئے فوراً طلاق دے دی. یہ طریقہ قطعی صحیح نہیں ہے. خوب سوچ سمجھ کر طلاق دینے کی چیز ہے, نفع نقصان کو سمجھ کر. جب نباہ کی کوئی صورت نہ رہے تو چھوڑو. طلاق مجبوری کی چیز ہے, اب غزل مباحات ہے. طلاق کوئی شوق کی چیز نہیں ہے, مجبوری کی چیز ہے. جذبات میں آ کر, غصے میں آ کر جب چاہا طلاق دے دیا بے سوچے سمجھے, اس سے بڑا نقصان پہنچتا ہے معاشرے میں, ایک بڑا ناسور پیدا ہوتا ہے. تو کیا فرماتے ہیں جناب؟ فرماتے یہ ہیں کہ صاحب طلاق, اب آئیے طلاق کیسے دینا چاہیے, طلاق کیسے دینا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ کتاب ہی ہمارا راستہ دکھاتی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایها النبی اذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن واحصوا العده واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن الا ان ياتين بفاحشه مبينه وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك امرا. سنو اللہ تعالی کیا فرماتے ہیں. کہتے ہیں بھائی اگر طلاق دینا ہی ہے, اگر تم کو اپنی بیوی کو طلاق دینا ہی ہے, تو عدت کا حساب کر کے طلاق دو. کیا فرماتے ہیں؟ بولو لوگ, بولو, زبان سے بولتے جاؤ. کیا کرو گے؟ سو رہے ہو کیا؟ میں بک رہا ہوں, آپ سو رہے ہو؟ یہ درسگاہ ہے. وہ بیچارے ایک شاعر گزرے ہیں لکھنؤ کے, انہوں نے ایک شعر کہہ دیا مجلس واز کے بارے میں. آپ لوگوں نے اگر مجلس واز سمجھا ہے تو بیکار, مجلس درس سمجھیے, دماغ کو حاضر رکھیے. وہ کہتا ہے مجلس واز ہے تا دیر رہے گی قائم, یہ ہے میں خانہ ابھی پی کے چلے آتے. تو ایسا مت سوچیے کہ بس ابھی پی کے چلے آتے, اس کو درس سمجھیے, ذرا جاگ کے بات کی سمجھیے. تو میں نے کہا کہ کیا ترجمہ کر دیا میں نے اس آیت کا, کہ اگر طلاق دینا ہی ہے بھائی تو عدت کا خیال کر کے طلاق, عدت کا لحاظ کر کے طلاق. اب عدت کا لحاظ کیا ہے؟ حیض کی حالت میں طلاق نہ دیجئے. عورت اگر حائضہ ہے, ماہواری کی مدت سے گزر رہی ہے, اس میں طلاق نہ دیجئے. فقہ حنفی کے مطابق حیض سے عدت شمار ہوتی, اور فقہ شافعی کے مطابق طہر سے عدت شمار ہوتی ہے. کیا کہا جا رہا ہے آپ کو؟ کہ حالت حیض میں طلاق نہ دو. حضرت عبداللہ ابن عمر نے ایک دفعہ طلاق دے دی تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم بہت ناراض ہوئے, فرمایا کہ لوٹا لو.
तो तलाक हालत हैज में नहीं देना चाहिए। अब शौहर साहब को अगर तलाक देने की नीयत हो तो पहले उनको इंक्वायरी करनी पड़ेगी कि मेरी बीवी पाक है या नापाक। अब बगैर सोचे समझे ये काम होगा? लाठी मार तलाक हो गई है, दुकान से आए थे, खाना तैयार नहीं था, गुस्सा आ गया, दे दिया तलाक। हल चला के आए थे, गरम थे, डंटा हाथ में था, डंटा मारा, दो तलाक तीन तलाक दे डाली। ये तो ऐसे काम नहीं चलेगा, ये तो सोच समझ वाली बात है। हालत हैज में तलाक ना दो। नहीं दिया साहब। पाकी की हालत में तलाक दो। तोहर और पाकी, जब वो पाक रहती है महीने के जिन दिनों में, उन दिनों में तलाक दो। और उस पाकी में दो जिसमें बीवी से मिले ना हो। अगर तुम बीवी से मिल लिए हो उस महीने में, हो सकता है वो हामिला हो गई हो। अगर तुम्हारा बच्चा उसके पेट में हो और तलाक के बाद याद आए तो कितना दुख होगा, और औरत की इद्दत भी कितनी लंबी हो जाएगी। बस इद्दत के वक्त का लिहाज करते हुए तलाक दो। यानी अगर देना ही है तो, यानी पाकी की हालत में उस महीने में जिसमें तुम बीवी से मिले ना हो, और एक बार, और एक बार के बाद तुमको मौका है। अत्तलाक मरतान फइमसाकुम बिमारूफ अव तसरीहुम बिहसान ऐ इन तल्लक्तुमुन निसा मरतन अव मरतैन लकुमुल खियरा अन तुमसिकूहा बिलमारूफ अव तसरीहुहा बिहसान। यानि अगर तुमने अपनी बीवी को एक दफे तलाक दी हो या दो दफे तलाक दी हो, तो दो दफे तक मर्द को इख्तियार रहता है कि उसको वो वापस ले ले या उसको वो खूबसूरती के साथ छोड़ दे। इसलिए जनाब वाला, एक ही तलाक दीजिए या दो ही तलाक दीजिए, एक से ज़्यादा ना दीजिए। आपका इख्तियार आपके हाथ में है। क्या ज़रूरत है कि आप अपना हाथ खुद काटना चाहते हैं जल्दी? अरे भाई, ये तय कर चुके हैं कि नहीं रखना है, मत रखिएगा। कोई आपको लाठी लेकर मार कर दबाव डालकर आपको थोड़ा ही मजबूर करेगा कि आप बीवी को रखिए। कौन मना करेगा आपको दोबारा तलाक दे देने पर? लेकिन जब अल्लाह ने आपको इख्तियार दिया है, कानून ने आपको इख्तियार दिया है, शरीयत ने आपको इख्तियार दिया है, तो आप अपने इख्तियार का नाजायज इस्तेमाल करके खुद अपने लिए, औरत के लिए, अपने बच्चों के लिए बाइस नदामत और शर्मिंदगी ना बने। इस्तेमाल करना है, मजबूरी है, दवा है, एक गोली खाइए साहब, एक से ज्यादा टैबलेट इस्तेमाल करने की जरूरत आपको नहीं, वो भी आखिरी मजबूरी में। पहले गिज़ा वगैरह से इलाज कर लिया, नहीं ठीक हुए तो अब मजबूरन एक टैबलेट खा लीजिए। एक टैबलेट से देखिए, अगर काम बन जाता है तो ठीक है, नहीं जरूरत पड़ेगी दोबारा दूसरी टैबलेट दे दीजिएगा। नहीं चलेगी तो चलिए आखिरी टैबलेट भी दे दीजिएगा। तीन ही गोलियां तो हैं इस शीशे में, उसके बाद है क्या? लेकिन अगर आप बेक वक्त तीनों गोलियां चला देते हैं और उसके बाद आके रोते हैं, क्या मैंने गुस्से में दे दिया था, मैं तो बूढ़ा हूं, मेरे तो कई बच्चे हैं, तो अब मसला यहाँ पर टेढ़ा हो जाता है। हमारे पास आते हैं तो हम कहाँ से निकाल के दें आपको? मेरा अपने बाबा के घर का दीन थोड़ा ही है कि जो जी में आवे सो कर दें। कुरान और सुन्नत से जो हम लोगों ने समझा है उसके मुताबिक ही बात कह सकते हैं। कोई जरूरी नहीं कि फला जगह और फला जगह ये कहा जाता है। तो जिंदगी भर मान लीजिए कि एक उसूल पे अमल करते रहे, इसको अदाप्त, फिर दूसरे शक्लें अख्तियार करते हैं। अगर अल्लाह को मानते हो, रसूल को मानते हो, शरीयत को मानते हो, तो एक उसूल पर चलना चाहिए। बहरहाल खुलासा कहने का यह है दोस्तों कि होता क्या है कि तलाक एक बार एक है, उसके बाद आपको मौका है तीन तोहर या तीन हैज
امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے یہاں تین طہر عدت ہے، امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے یہاں تین حیض عدت ہے. اتنا موقع ملتا ہے آپ کو جی، اقل مدت طہر 15 دن ہے، تو 15 دیا 45، 15 دیا 45 دن یہ، اور بیچ میں 2 حیض پڑیں گے تو اقل مدت اس کی 3 دن ہے، تو 3 دنی 6 45 اور 6، یہ 51 دن کی مہلت منیمم ملتی ہے سوچنے کی آپ کو، منیمم ہے یہ. ان کے ہاں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے ہاں اقل مدت حیض 3 دن، 3 تیائی 9، اور 2 طہر پڑھتے ہیں 15 دنا 30، 39 دن کا منیمم مدت ملتی ہے آپ کو سوچنے کی. تو 39 دن ہو یا 51 دن ہو، آپ سوچ سکتے ہیں کہ آپ رکھیں، واپس کر لیں، چھوڑ دیں. اگر واپس لے لینا ہے سبحان اللہ، اگر نہیں لینا ہے آگے جانا. اسی کو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، سنو، کہتے ہیں کہ اگر تم کو طلاق دینا ہی ہے تو عدت کا لحاظ کر کے دو، اور عدت کو گن لو، احصل عدہ، عدت کا شمار رکھو، اور اپنے رب سے اللہ سے ڈرتے رہنا، ان کو گھر سے نہ نکالنا، نہ وہ خود نکلیں جب تک کہ وہ کوئی ایسی کھلی برائی نہ ہو. یہ اللہ کی سرحدیں ہیں، جو اللہ کی سرحدوں کو پار کر جاتا ہے وہ اپنے نفس و ظلم کرتا ہے. کوئی نہیں جانتا کہ شاید اللہ اس کے بعد کوئی نئی صورت پیدا فرما دے. کیا بات فرما رہے ہیں، لعل اللہ یحدث بعد ذلک امرا، کیا ٹھکانہ کہ اللہ کوئی نئی صورت تمہارے لیے پیدا فرما دے. کہتے ہیں فاذا بلغن اجلهن، جب یہ اپنے وقت مقرر کو پہنچنے لگے، یعنی عدت کے گزرنے کا وقت آ جائے، تو کیا کرو، فامسکوهن بمعروف، اگر تم خوبصورتی کے ساتھ دستور و قاعدے کے مطابق بیوی کو بیوی کی طرح رکھ سکتے ہو تو واپس لے لو، اور اگر نہیں تو چھوڑ دو. او فارقوهن، وہ خود بخود جدا ہو جائیں گے، ان کو جدا کر دو. واشهدوا ذوی عدل منکم، دو گواہ بنا دو، اللہ کے لیے گواہی مقرر کرو. اسی کی تم کو نصیحت کی جاتی ہے، ہر اس شخص کو جو اللہ پر آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے، اور جو اللہ سے ڈرے گا اللہ اس کے لیے رستہ نکالے گا. اللہ کے خوف و تقوی کے ساتھ جو طریقہ اختیار کرے گا، یجعل له مخرجا، اللہ اس کے لیے نکلنے کا رستہ باقی رکھتا ہے. لیکن جو اللہ سے ڈرتا نہیں اور بے خوفی کے ساتھ طلاق واقع کر دیتا ہے، اس کے بعد آتا ہے کہ ہمیں رستہ نکال دیے، ہم راستہ کہاں سے نکالے. کہتے ہیں من یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزقہ من حیث لا یحتسب من یتوکل علی اللہ فہو حسبہ ان اللہ بالغ امرہ قد جعل اللہ لکل شیء قدرا. تو طلاق کا یہ اصول اور یہ طریقہ ہے میرے دوست. اگر دوسری بار بھی جھگڑا ہوا طلاق دے سکتے، پھر موقع ہے وہی تین حیض یا 3 طہر، اس کے بعد پھر اختلاف ہوا، پھر موقع ہے تیسری بار طلاق دینے کا. اگر 3 طلاقیں آپ نے دے دیں پھر گنجائش باقی نہیں رہتی، اس کا مطلب یہ کہ آخری فیصلہ آپ نے کر لیا. اب حتیٰ تنکح زوجاً غیرہ، جب اب اگر دوبارہ چاہتے ہیں آپ اس سے شادی، تو جب تک کہ وہ دوسرے مرد سے نکاح نہیں کرتی، اس سے اس کا رشتہ قائم نہیں ہوتا، تب تک پھر وہ آپ کے نکاح اور وہ طلاق نہیں دے دیتا، جب تک اس سے پھر آپ تعلقات نہیں ہو سکتے. یہ ہے خلاصہ مسائل طلاق. طلاق کے بعد بیوی بی کا نفقہ واجب ہے، کب تک، جب تک اس کی عدت نہیں گزر جاتی. عدت جب تک نہ گزرے، اسی آئے اسی قرآن میں یہیں پر ہے، اولات الاحمال اجلہن یضعن حملہن، حمل والیوں کی عدت، بچہ پیدا ہونا ہے، جب تک بچہ پیدا نہ ہو جائے حاملہ عورت عدت میں رہے گی. اور آگے قرآن نے کہا وَإِن كُنَّ أُولَاتِ حَمْلٍ فَأَنْفِقُوا عَلَيْهِنَّ حَتَّى يَضَعْنَ حَمْلَهُنَّ، جب تک بچہ نہ پیدا ہو جائے، جب تک حمل والی عورتوں کو تم نفقہ دیتے رہنا. بس عورت جب تک عدت کی حالت میں ہے اس وقت تک عورت کا نفقہ دینا واجب ہے. اگر عورت اسی میں اگر عورت آپ کے چھوٹے بچے ہیں، ان بچوں کو دودھ پلائے گی، تو جب تک وہ دودھ پلائے گی اس وقت تک اس کا انتظام آپ کو کرنا پڑے گا. فَإِنْ أَرْضَعْنَ لَكُمْ فَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ،
فَإِنْ أَرْضَعْنَ لَكُمْ فَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ, अगर वो तुम्हारे बच्चों को दूध पिलाती हैं तो फिर जब तक वो दूध पिलाएंगी उनको अजर देना होगा ताकि वो अपनी जिंदगी गुजार सकें। ये पूरी तफसीलात कुरान में बताएगी। अगर आपके छोटे बच्चे हैं तो 7 बरस की उम्र तक बेटा और बालिग होने तक बेटी माँ के पास रहेंगे। तलाक के बाद 7 बरस की उम्र तक बेटा और जवान होने तक बेटी माँ के पास रहेंगे, और इस मुद्दत में बच्चों का खर्चा तो आपको देना ही है, बच्चों को पालने वाली माँ का खर्चा भी आपको देना पड़ेगा। याद रखिए, मान लीजिए आपने आज तलाक दी है, 2 बरस का बेटा है और 1 बरस की बेटी है, इसको कौन पालेगा? आप कहेंगे नहीं मुझे दे दो मैं बाप हूँ, नहीं दिया जाएगा आपको, ये रहेगा माँ के पास। और ये भी लिखा लोगों ने कि अगर माँ के पास अलाहदा से घर नहीं है तो शौहर साहब आपको घर का इंतजाम भी करना पड़ेगा, रिहाइश का भी, लॉजिंग फूडिंग दोनों। उस लड़की के लिए, उस औरत के लिए जो आपकी मुतल्लका है, वो आपके बच्चों की परवरिश करेगी। 2 बरस का बेटा है, 5 बरस उसको पालना है, और 1 बरस की बेटी है, 14 बरस उसको पालना है। तो ये 14 बरस की मुद्दत तक उसके लिए रिहाइश के लिए एक मकान का इंतजाम जिसमें उन बच्चों को रख कर वो आपके बच्चों की परवरिश करे, और ये कहिए कि मैं किसी से करा लूँगा, ये इजाज़त नहीं दी जाएगी। ये अजीब बात लिखी है हमारे फुकहा ने, अल्लाह उनको जज़ाए खैर अता फरमाए। लिखते हैं कि हक़ हजानत, परवरिश का हक औरत की रियायत तो उसमें है ही कि माँ का कलेजा अपने बच्चे को साथ रखने को बेचैन रहता है, मगर इतनी ही बात नहीं है बल्कि एक बात और भी है। ये महज बच्चे के, महज औरत के मफाद में नहीं है, बच्चे के मफाद में है कि बच्चा परवरिश पाना चाहिए माँ के पास। एक तो ये कि माँ का हक है कि उसको बेटा मिल जाए, और एक ये नहीं, बेटे का हक ये है कि उसको माँ के पास परवरिश दिलवाई जाए, सौतेली माँ के पास ना भेजा जाए, उसको फुला के पास ना भेजा जाए। नतीजा इसका क्या है, इस नुक्ते का नतीजा क्या है कि अगर एक औरत ये सुलहनामा लिख कर कोर्ट में लगा दे कि मुझे शौहर तलाक दे दे, मैंने उसको ये माफ़ किया वो माफ़ किया, और मैं बच्चे का भी मुतालबा नहीं करूँगी, और इस बुनियाद पर शौहर साहब ने तलाक दे दिया, तो तलाक तो हो ही जाएगी, लेकिन औरत का ये इकरार बातिल करार पाएगा। औरत को अपना हक छोड़ने का तो हक है, बच्चों के मफाद को मजरूह करने का हक नहीं है। इसलिए कानूनी तौर पर हमारे पास ऐसा मुकदमा पेश हो चुका है और हमने फैसला इसी उसूल पर किया है कि अगरचे औरत ने लिख के दे दिया कि मैं बच्चे की परवरिश का मुतालबा नहीं करूंगी, लेकिन इसके बावजूद हक बच्चों का यह है कि वो माँ के पास पलें। औरत को अपना हक छोड़ने का तो हक है, लेकिन बच्चों के मफाद को नुकसान पहुंचाने का हक नहीं है। इसलिए बच्चे बहरहाल माँ के पास परवरिश पाएंगे, और जब तक परवरिश पाएंगे उस वक्त तक का नफका हसबे सलाहियत देख लिया जाएगा, औरत का क्या मेयार है, शौहर की क्या सलाहियत है, उसके मुताबिक दिलवाया जाएगा। قرآننا يا قوم مصدر عزنا قرآننا كان الأساس لمجدنا قرآننا أضحى السبيل لنصرنا قرآننا أضحى السبيل لنصرنا يا إخوة الإسلام هيا إلى الأمام بالعزم والإقدام بصحبة القرآن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه اجمعين اما بعد بزرگان محترم کل جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ اسلامی نقطہ نظر سے نکاح ایک معاہدہ ہے اور اس معاہدے کی روح سے مرد کو کچھ اختیارات حاصل ہوتے ہیں عورت پر اور عورت کے کچھ حقوق عائد ہوتے ہیں مرد پر۔ خوب اچھی طرح اس بات کو سمجھیں۔
مرد کے کچھ اختیارات حاصل ہو جاتے ہیں عورت پر اور عورت کے کچھ حقوق عائد ہو جاتے ہیں مرد پر. اگر مرد اپنے اختیار کو باقی رکھنا نہیں چاہتا کسی وجہ سے تو اس کو حق طلاق دیا گیا کہ وہ طلاق دے کر بیوی کو علیحدہ کر سکتا ہے. اور طلاق میں بھی ضد، نفرت، جھگڑے اور تکلیف پہنچانے کی نیت نہیں ہونی چاہیے. پوری سمجھداری کے ساتھ اگر نباہ کی کوئی گنجائش موجود نہ ہو تو احسان کے ساتھ، حسن اور خوبصورتی کے ساتھ یہ علیحدگی عمل میں آنی چاہیے. یہ فرمایا گیا ہے مرد کے حق میں. طلاق کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں، طلاق کی کیا صورتیں ہوتی ہیں، وہ میں نے کل تفصیل سے عرض کیا ہے. اب دوسری صورت یہ ہے کہ عورت کے حقوق مرد پورا نہیں کرتا. کسی بھی معاہدے کے اندر اگر کسی کا حق آپ پر عائد ہوتا ہے تو وہ حق اگر آپ پورا نہیں کرتے ہیں تو فریق ثانی کو اس کا حق ہے کہ وہ اس معاہدے کو توڑوا لے. لیکن جہاں بھی حق کا سوال آئے گا وہاں عدالت کی دخل پیدا ہو جائے گا. عدالت کو اس بات کا حق ہوگا کہ وہ ثابت کرے کہ صاحب ہاں عورت کی حق تلفی ہو رہی ہے. اگر عورت کی حق تلفی ہو رہی ہو اور مرد اس حق تلفی کے ساتھ عورت کو جبرن رکھنا چاہتا ہو تو عدالت ظلم کی اجازت نہیں دے سکتی. اور مرد اگرچہ طلاق دینا نہ چاہے، قاضی اس نکاح کو توڑ دے گا، اس معاہدے کو فسخ کر دے گا. یہیں سے آپ کو یہ راز بھی سمجھ میں آئے گا کہ آخر طلاق کا اختیار یک طرفہ طور پر مرد کو کیوں ہے، عورت کو کیوں نہیں. طلاق کے نتیجے کو مرد کو بھگتنا پڑتا ہے، طلاق کے نتیجے میں عدت کا خرچ اسے دینا پڑتا ہے. اگر مہر مؤجل ہے تو طلاق کے بعد مہر اس کو فوراً ادا کرنا پڑتا ہے. اگر بچے ہیں تو ان کی پرورش کا اسے خرچہ دینا پڑتا ہے. اگر بچے لائق پرورش ہیں تو ماں کے پاس بچے رہیں گے پرورش میں، اور جب تک ماں بچوں کو پالے گی قانون شرع کے مطابق اس وقت تک اس عورت کی ذمہ داری بھی اس مرد پر عائد ہوتی ہے جس عورت نے اس مرد کے بچوں کی پرورش کی خاطر اپنے نفس کو روک رکھا ہے. عورت طلاق کے بعد پاتی ہے، اسے دینا کچھ نہیں پڑتا ہے، اور مرد کو طلاق کے بعد دینا پڑتا ہے. مرد کو کھونا پڑتا ہے، یعنی جو اختیار اس بیوی پر ایک شوہر کو حاصل تھا طلاق کے بعد وہ اختیار ختم ہوتا ہے، تو شوہر کو اپنا اختیار کھونا پڑتا ہے، اپنے رائٹس، اپنے اختیارات کو کھو دینا پڑتا ہے. اور دوسری طرف اس کو کچھ ادا بھی کرنا پڑتا ہے. اس لیے عورت کو اس بات کی اجازت نہیں دی جائے گی کہ وہ اپنے طور پر اور مرد کے اختیار کو ختم کر دے یا مرد پر کچھ چیزیں واجب کر دے. کسی بھی معاہدے کا یہ اصول نہیں ہے. لیکن اگر معاہدے کی روح سے جو ذمہ داری ایک عورت کی مرد پر عائد ہوتی تھی، اگر مرد اس ذمہ داری کو ادا نہیں کرتا، حق کو ادا نہیں کرتا، ظلم کرتا ہے، بے انصافی کرتا ہے، جو حقوق عورت کے ہیں وہ ان کو دیتا نہیں، تو ایسی صورت میں عورت کو اس کا اختیار ہے کہ وہ قاضی کی عدالت میں درخواست دے
और मर्द के उस जुल्म को साबित करे। काजी जुल्म के सबूत के बाद औरत का निकाह फस्ख कर देगा और शौहर का कायम मुकाम बनकर औरत को तलाक दे देगा। इस तरह औरत छुटकारा पा जाती है उस शौहर से जो शौहर औरत के हुकूक को अदा करने में जुल्म से काम ले रहा है। इसको फस्खे निकाह कहते हैं। मियाँ बीवी का रिश्ता ऐसा है दोस्तों कि दरअसल वो मोहब्बत से बाकी रहता है। अगर दोनों के दिल जुड़े हुए हैं या दोनों में थोड़ी बहुत कमी तो हो लेकिन बर्दाश्त की सलाहियत हो, औरत महसूस करती है कि चलो थोड़ी बहुत कमी है तो हम निभा लेंगे, शौहर समझता है कि चलो थोड़ी बहुत बीवी में कमी है तो हम उसको अंगेज कर जाएंगे, ये बहुत प्यारी बात है और अल्लाह ताला ने इसकी खास तालीम दी है। कुरान शरीफ में फरमाया गया कि लोगो तुम जल्दी मत किया करो, क्या पता कि जिस चीज को तुम बुरा समझ रहे हो वो तुम्हारे लिए बेहतर और खैर हो। असा अंतक रहू शयन वह व खैरुल लकुम व असा अंत हिब्बू शयन वह व शरुल लकुम। हो सकता है कि कोई चीज तुम्हें अच्छी लग रही हो लेकिन दरअसल वो तुम्हारे लिए बुरी हो, और जिस चीज को तुम बेहतर समझ रहे हो खराब समझ रहे हो वो तुम्हारे लिए अच्छी साबित हो। मैं अपना जाती तजर्बा बयान करता हूं आपसे। बिहार में एक जिला है चंपारण, एक निकाह हुआ वहां एक लड़के का एक लड़की के साथ। अभी रुखसती अमल में नहीं आई थी, सिर्फ निकाह हुआ था, दोनों मियां बीवी इकट्ठे नहीं हुए थे। दोनों के रिश्तेदारों के दरमियान कुछ झगड़ा फंसा, कुछ लड़के के बारे में शिकायतें हुई, एक ही गांव के रहने वाले थे वो सब। मुकदमा हमारे पास आया, मामला था दो जरा बड़े ऊंचे घराने के लोगों का, दोनों की नाक बड़ी ऊंची और बड़ी लंबी। हजार समझाने पर भी बात समझने को तैयार नहीं। कजा का उसूल यह है कि पहले फरीकैन को समझाया जाए, अगर समझाने से मामला निमट सकता हो तो बेहतर है, मजबूरी में फिर मुकदमा हम लोग सुनते हैं। जब इब्दाई ये मुकदमा सरजमीन पर समात का था, जब मैंने बहुत ज्यादा समझाया तो लड़की के भाइयों ने यह महसूस किया कि ये शायद निकाह फस्ख होने वाला नहीं, मुकदमा हम हार रहे हैं। मेरे सामने वो बंदूक लेकर के चलाया, वो गन लेकर अपनी बहन की तरफ उसने निशाना भर दिया। ऐसी सिचुएशन पैदा हुई कि अब फायर करेगा वो, और उसने कहा काजी साहब अगर इसको रुखसत करना ही है मुझे उस लड़के के यहाँ तो उससे अच्छा है कि मैं बीवी बहन को अपने यहीं उसको मारकर ख़त्म कर दूँ, ये ज़्यादा बेहतर है ऐसे लड़के के यहाँ जाने से। मैंने कुरान निकाला और कुरान की ये आयत का अच्छा बंदूक तुम बात को चलाना, पहले कुरान की इस आयत को पढ़ो। एक आयत को हज़ार दफ़े हम सुनते हैं लेकिन अल्लाह जब किसी बात की हिदायत देना चाहता है तो एक सेकंड में देता है। ये आयत और इसका तर्जमा जब मैंने उसको पढ़ के समझाया, आप यकीन कीजिए ऐसा लगा जैसे किसी ने आग पे पानी डाल दिया हो। और आपको ये जानकर हैरत होगी कि रुखसती हुई उसकी, दोनों मियाँ बीवी आज भी खुश हैं, बच्चे भी हैं। कभी मैं दौरे पर उस इलाके में जाता हूँ तो लड़का खासकर हाजिर होता है हमारे पास मिलने के लिए। अल्लाह का शुक्र है कि बहुत निभ रही है, खूबसूरती के साथ निभ रही है। थोड़ा सा उसमें लड़की वालों के इत्मीनान के लिए मुझे कुछ जमानत लेनी पड़ी, यानी उसमें उनकी तकरीबन 50-60-70 हज़ार रुपये की जायदाद मेरे नाम पर लिखी गई लड़की की इत्मीनान के लिए कि अगर ये तलाक न दे दे छोड़ न दे। अपना इत्मीनान उन्होंने कर लिया कि ये जो झगड़े हुए हैं ये नफरत जो है इस नफरत से कहीं इसका बुरा नतीजा ना हो। ऐसे बहुत से वाकयात पेश आते हैं कि जिसमें बाज़ औक़ात लगता है कि मुतालुकात एकदम आखिरी खराबी तक पहुंच गए, आप कभी नहीं सुलझेंगे, लेकिन फिर मन जाने बिल्ला उसमें एक ऐसी तब्दीली आती है कि अल्लाह ताला उसको उसके लिए खैर साबित कर देता है। बस अल्लाह ताला बार बार आपको ये समझाते हैं कि खबरदार ऐसा ना करना, हो सकता है जिसको आज तुम बुरा समझ रहे हो कल तुम्हारे लिए वो खैर साबित हो, और हो सकता है जिसको आज तुम बेहतर समझ रहे हो कल तुम्हारे लिए वो बुराई साबित हो। ये एक बड़ा उसूल अल्लाह ताला ने आपको दिया है। बहरहाल
तो अवलन तो इस बात की कोशिश रहनी चाहिए कि मामला सुलझ जाए, लेकिन इसके बावजूद अगर नहीं सुलझें तो मेरे बुजुर्गों फिर दो शक्लें सामने आती हैं। इस दिवाजी ताल्लुकात ऐसे होते हैं कि जिनमें अक्सर व बेशतर सारी बातें सामने लाना मुमकिन नहीं रहता है। बहुत से ऐसे मियां बीवी के दरमियान निजी बातिनी और अंदरूनी खुफिया मामला रहते हैं जिसको बरबिनाए शराफत बाहर लाना, अदालत और कजा और शहादत की सतह पर लाना पसंद नहीं किया जाता है। कभी ऐसा होता है कि मियां बीवी में मोहब्बत नहीं होती, उल्फत नहीं होती, उन्स नहीं होता, निकाह तो हो गया। और हमारे यहाँ एक खामी और खराबी है कि हम आम तौर पर लड़की की राय को अहमियत नहीं देते। हालांकि याद रखिए, बालिग लड़की की राय लेकर ही कहीं उसका रिश्ता करना चाहिए। वैसे जाहिर बात है कि लड़कियां आम तौर पर बाप माँ की राय पर ही भरोसा करती हैं, लेकिन फिर भी जब शरीयत ने उसको एक हक दिया है तो लड़की से ज़रूर राय लेनी चाहिए, और ये कोई ऐब और बुराई की बात नहीं है। और कभी भी लड़के पर, बाज़ दफ़े लोग लड़के पर दबाव देकर शादी कर देते हैं, नतीजा उसका क्या होता है कि बाद को जब लड़के को ज़ुबान मिलती है शादी के बाद तो कहता है मैंने थोड़ा ही निकाह किया तुझसे, मेरे बाप ने किया है, वो समझे यानी मुझ पर कोई जिम्मेदारी नहीं। तो तरफ़ैन की रजामंदी, उनकी राय, उनके एहसास को जिस जरिए से भी हो मालूम कर लेना चाहिए, ये शादी के हक में बेहतर है। ख़ास कर इस अहद में जबकि तालीम बढ़ी है, लड़कियों में शऊर बढ़ा है, ऐसी हालत में उनकी राय को नज़रअंदाज हरगिज नहीं करना चाहिए। ये मैं हुक्म शरई बता रहा हूँ आप। लेकिन बहरहाल कभी शादियां ऐसी हो जाती हैं, कभी राय से हुई, कभी बगैर राय के हुई, और बाद को लड़की का दिल नहीं लगता उस शौहर के साथ। ऐसी हालत में वो लड़की अलहदगी चाहती है। कोई वजह नहीं है, लड़के का कोई कसूर नहीं है, या है भी तो लड़की बताती नहीं है उस बात को, बताना चाहती नहीं है उस बात को। ऐसी सूरत के लिए शरीयत ने खुला रखा है। वो तो था तलाक, और ये दूसरी शक्ल जुदाई की क्या है दोस्तों? खुला है। और तीसरी सूरत ये है कि लड़की ये कहती है कि फुला फुला हक मेरा मारा जा रहा है, इसलिए मैं इस शौहर के साथ नहीं रहना चाहिए चाहती, वो फस्ख है। तलाक में मर्द की रजामंदी चाहिए, फस्ख में औरत की ख्वाहिश पर फस्ख होता है उसके सबूत पर, और खुला में तरफैन की रजामंदी होती है दोनों तरफ। बीवी कहती है कि मैं नहीं रह सकती, मुझे जुदाई दे दो। अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर तुमको इस बात का डर हो कि तुम दोनों अल्लाह की सरहदों को कायम नहीं रख सकोगे तो अलहदा हो सकते हो। ये तलाक बिलमाल होती है, औरत कुछ देती है। मगर हमारे यहाँ एक गलत बात ये मशहूर हो गई है कि अगर मर्द तलाक दे तो मर्द दैन मुहर अदा करेगा, और औरत तलाक दे तो औरत मेहर अदा करेगी। यानी औरत अगर खुला लेना चाहती है तो औरत मर्द को मेहर दे, ये बिल्कुल गलत बात है। इसका दरअसल मतलब ये है कि अगर मर्द साहब ने मेहर अदा नहीं किया है तो औरत उसे छोड़ देती है, यही औरत का देना हुआ। लेकिन जितना भर मर्द ने औरत को दिया है उससे ज्यादा लेना उसके लिए सही नहीं है। ये कुरान शरीफ में इस बात को कहा गया कि मर्दों, जो कुछ तुमने अपनी बीवी को दिया है, अगर बीवी किसी वजह से खुला चाहती है तो तुम उससे जितना दे चुके हो उससे जायद का मुतालबा न करो। ये बात कुरान शरीफ में लिखी हुई है। इसलिए अगर खुले की मजबूरी है तो औरत गाय बैल नहीं है कि उसको आप खूंटे पर जबरदस्ती रस्सी में बांध कर रखिएगा। अगर उसका दिल आपसे नहीं मिलता है तो फिर आपको जबर करके उसको अपने साथ रखना नहीं चाहिए, बल्कि खूबसूरती के साथ उसको अलाहदा करना चाहिए। इसी की तशरीह इमसाकुम बिल मारूफ के ज़ैल में कुरान ने खुले की है। इन खिफ्तुम अल्ला युकीमा हुदूदल्लाह,
अगर तुम्हें डर हो इस बात का कि अल्लाह की सरहदें कायम नहीं रह सकेंगी, तो फिर इसमें कोई हर्ज नहीं कि आपस में किसी एक मामले पर रजामंदी हो जाए और उसके एवज शौहर तलाक दे दे। ये खुले की शक्ल। मैंने कल भी शायद अर्ज किया था कि एक सूरत खुले की ऐसी है जो फिक्हे मालिकी का मसलक है, मगर इमाम मालिक के मसलक को हम लोगों ने कबूल किया है। वो क्या है? मुकदमा काजी के यहां आता है, मामला निभता हुआ नजर नहीं आता है, दोनों के ताल्लुकात इतने बिगड़े हुए हैं कि हजार उनको सुधारिए नहीं सुधरते, लेकिन कोई वजह और कोई दलील और कोई सबब, कोई काज फस्ख निकाह का काजी के सामने नहीं आता। पहली बार एक मुकदमा हमारे सामने आया जब शुरू शुरू में कजा का ओहदा मुझे सुपुर्द किया गया। शौहर के बारे में बीवी को शिकायत ये थी कि शौहर को टीबी है, इसलिए मैं उसके साथ नहीं रहना चाहती। जाहिर है कि टीबी अब उन अमराज में से नहीं है जो नाकाबिल इलाज हो। दूसरे ये कि हमारे फुकहा ने वो अमराज जिनकी बुनियाद पर फस्ख निकाह किया जा सकता है उनमें टीबी का शुमार किया नहीं। उसमें जजाम है, उसमें बर्स है, उसमें शौहर की नामर्दी है, इस तरह की चीजें हैं। मैंने बहुत कोशिश की कि मामला सुलझे, नहीं सुलझे, और वजह फस्ख निकाह साबित नहीं होती थी, मजबूरन मुझे मुकदमा खारिज करना पड़ा। लेकिन उसके नतीजे में जो सूरत हाल पेश आई, खुद वो लड़की टीबी की मरीज होकर मर गई, शौहर के यहाँ नहीं गई, मुझ पर इसका बहुत गहरा असर पड़ा। मैं पढ़ता रहा पढ़ता रहा, इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह का कौल एक जगह मिला जिसमें है कि फी कुल मर्दिन ला तस्ततीउल मुकाम माहू, हर वो बीमारी इस जैल में दाखिल की जा सकती है जिसके साथ उस औरत के लिए शोहर के साथ जिंदगी गुजारना नामुमकिन हो। तो टीबी हर स्टेज में तो नहीं, लेकिन एक स्टेज ऐसा आ सकता है जिसमें लड़की के लिए उसके साथ जिंदगी गुजारना मुमकिन नहीं रहे। फिर फिक्र मालिकी ने मुझे इस बात रहनुमाई की कि हकमैन मुकर्रर किए जाएं, काजी दो सालिस मुकर्रर कर दे, एक इधर से और एक उधर से। सालिसान के देखने का काम यह है कि निजी तहकीकात के जरिए, सेक्रेट इंक्वायरी के जरिए वो इस बात का पता चलाएं कि दोनों में वजह इख्तिलाफ क्या है, मियां बीवी में झगड़े की जड़ क्या है। अब अगर उनको निजी इंक्वायरी से साबित हो कि कसूर लड़की का है तो वो मेहर वापस करा दें और तलाक दे दें, और अगर उनके सामने साबित हो कि कसूर लड़के का है तो मेहर भी दिलाएं और तलाक भी दे दें, और अगर थोड़ा बहुत दोनों तरफ का कसूर समझ में आता है तो मेहर माफ कर दें और तलाक दे दें। यानी ये खुलाए जबरी की शक्ल है। अदालत भी बाज हालात में खुला करा सकती है, शौहर चाहे या ना चाहे, बहुत एहतियात के साथ, बहुत एहतियात के साथ। एक फाजिल काजी जिसकी फिक्र पर भी और हालात पर भी गहरी निगाह हो, इस उसूल फिक्र मालिकी का इस्तेमाल मेरे नजदीक कर सकता है। जितने अल्फाज मैं बोल रहा हूं सारे अल्फाज जहन में रखिएगा। इस उसूल को अगर जनरलाइज कर दिया जाए तो फिर यूरोप की बात आ जाएगी कि शौहर खर्राटा जोर से लेता है इसलिए बीवी को अलग कर दो। लेकिन मेरे नजदीक इस उसूल का इस्तेमाल किया जा सकता है अगर काजी को इस बात पर तमानीनत हासिल हो जाए कि दोनों फरीक के दरमियान इमसाक बिल मारूफ, अल्लाह की हुदूद पर कायम रहते हुए मियां बीवी के एक दूसरे के हुकूक की अदायगी की कोई गुंजाइश मौजूद नहीं है, तो ऐसी सूरत में मेरे नजदीक फिक्र मालिकी के उस उसूल को पूरी एहतियात के साथ वो काजी जो मालिकी फिक्र के तमाम उसूलों पर भी निगाह रखता हो और मियां बीवी के मामलात को समझता हो, हालात को समझता हो, उसके बाद अगर उसका दिल अंदर से गवाही दे, इस उसूल को इस्तेमाल करके अलहदा कर दे सकता है।
تیسری شکل میں نے عرض کیا فسخ نکاح کی. عورت کے چند حقوق ہیں. عورت کا ایک حق تو یہ ہے کہ اس کو آپ سے محبت ملے. بیوی ہے آپ کی, اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اس کی عزت نہ کریں. بیوی ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اس کو عزت ملنی چاہیے, اس کا اکرام ہونا چاہیے, اس کی توہین نہیں ہونی چاہیے, اس کو گالیاں نہیں دینی چاہیے, اس کے باپ ماں کو گالیاں نہیں دینی چاہیے. یہ سب ہماری زندگیوں میں ہوتا ہے. گالیوں کی بھی حدود ہیں. سڑک پہ کام کرنے والے بالکل نچلے درجے کے لوگوں کے ہاں کی گالیاں کچھ اور ہوتی ہیں, اونچی سوسائٹی میں گالیاں کچھ اور ہوتی ہیں. کبھی کمبخت کہہ دیا تو یہ بھی گالی ہے اس عورت کے لیے, کبھی کہہ دیا کہ جوتے سے مار دوں گا تو یہ بھی گالی ہے بہت بڑی اس کے لیے. مارا نہیں ہے آپ نے لیکن کہا کہ جوتے سے مار دوں گا, یہ بھی اس کے لیے گالی ہے. یاد رکھیے, زبان سے یا ہاتھ سے آپ کو تکلیف پہنچانے کا عورت کو حق نہیں پہنچتا. اس کو نان نسخہ پورا ملنا چاہیے. یہاں تک مسئلہ ہے کہ اگر آپ خدا نخواستہ بخیل واقع ہوئے ہیں, پیسہ رکھتے تو بیوی کے پاس ہیں. عجیب عجیب لطیفے ہوتے ہیں صاحب. ایک صاحب ایک مقدمے میں مدعی بن کر میرے پاس حاضر ہوئے. جب لڑکی نے بیان دیا تو ہمیں یقین نہیں آیا, لیکن جب تحقیقات کی تو ثابت ہوا کہ لڑکی کی ایک ایک بات صحیح تھی. چاول وہ دیتے تھے خود سے تول کر. گھر میں چاول ایک من اگر رکھا ہوا ہے تو اس میں سے آج آدھا کلو پکے گا, وہ تول کر شوہر صاحب خود دیتے تھے بیوی کو پکانے کے لیے. اور اس سے بڑا لطیفہ سنیے, جب پک جاتا تھا تو پکے ہوئے چاول کو بھی آپ تولتے تھے. آپ یقین کریں گے؟ گھر دیہات کا گھر, زمین انہوں نے ایک دو چار دس پودے کدو کے لگا رکھے تھے اور ان کی چھپر پہ کدو پھلتا تھا. وہ روزانہ گن کر صبح جاتے تھے اور اگر ایک کدو ٹوٹا توڑا گیا اوپر سے تو کتنا کٹا ہے وہ بھی ناپ کر وہ جاتے تھے. یعنی یقین میں آنے والی بات نہیں لیکن واقعہ ایسا ہے, ثابت ہوا کہ ایسا کرتے تھے وہ. اپنی بیوی پر اتنا بڑا ظلم اور باہر سے تالا بند. تو ایسے بھی عجوبے قسم کے لوگ دنیا میں موجود ہیں. حضور اقدس جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حضرت ہند حاضر ہوئیں, جن کو آج ہم حضرت ہند اور رضی اللہ عنہ کہتے ہیں. یہ کون ہے جانتے ہیں آپ؟ یہ وہ ہیں جنہوں نے حضرت حمزہ کا کلیجہ چبایا تھا. سیدنا ابو سفیان کی بیوی, جنگ احد میں جنہوں نے اپنے غلام وحشی سے کہا تھا کہ تو حربہ مار کر کسی طرح حمزہ کو زخمی کر اور اس کا کلیجہ نکال کے لا کے دے, تب میرا دل مطمئن ہوگا. ان کا خون حلال کر دیا گیا تھا فتح مکہ کے وقت. عورت ہوشیار تھی, برقع ورقع پہن کر کے چھپ کر کے آئیں حضور کی خدمت میں, کلمہ پڑھ لیا. اب جو کلمہ پڑھ لیا تو مسلمان ہونے کے بعد سارا قصہ ختم, سارا جرم ان کا ختم. حضور سے کہا کہ یا رسول اللہ, خدا کی قسم آج سے پہلے آپ کے خیمے سے زیادہ کسی خیمے سے مجھے نفرت نہیں تھی, لیکن آج آپ کے خیمے سے زیادہ کوئی خیمہ مجھے محبوب نہیں ہے. تلوار کی کاٹ اتنی گہری نہیں ہوتی دوستو جتنی زبردست کاٹ اخلاق کی ہوتی ہے. حضور تو تزکیہ فرماتے تھے دلوں کا, نہ ماجتے تھے. نفرت کی گہری تہ کو کھرچ کر محبت کی بیج بو دیا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے قلب میں. بہرحال انہوں نے ایک مسئلہ پوچھا اس وقت. انہوں نے پوچھا, یا رسول اللہ, آپ تو جانتے ہیں کہ میرے شوہر ابو سفیان بخیل ہیں, لیکن پیسہ ویسا رکھتے میرے ہی پاس ہیں. اب خرچ میں کمی ہوتی ہے, اب سے پہلے تو جو میرے جی میں آتا تھا کرتی تھی, کافر تھی, اب تو مسلمان ہوئی ہوں. یہ کلمہ پڑھا اور امانت کا احساس قلب میں پیدا ہوا. یہ کلمے کی برکت ہے. امانت داری کا احساس کلمہ پڑھنے کے فوراً بعد پیدا ہوتا ہے. یہ لا الہ الا اللہ کی حقیقت ہے لوگوں, ہمارے پاس لا الہ الا اللہ کی صورت ہے, اس کا ڈھانچہ ہے. کوئی تاثیر قلب میں نہیں پیدا ہوتی. ایک لاکھ بار پڑھیں جب بھی, وہاں ایک بار کلمہ پڑھا اور دل میں یہ تشویش پیدا ہوئی کہ اب کیسے ابو سفیان کا پیسہ چھوؤں گی, شوہر کا پیسہ, پریشان ہیں. تو کہتی ہیں, یا رسول اللہ میں کیا کروں گی, خرچ تو وہ کم دیتے ہیں مجھے, پیسہ میرے پاس جمع رکھتے ہیں,
मैं उस पैसे में से अपनी जरूरियात पर खर्च कर सकती हूँ या नहीं। तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, खुजी मिन्हा मा यकफीक, जो तेरी जरूरत के लिए काफी हो जाए उतना तू ले ले सकती है उसमें से। मालूम हुआ कि शौहर के माल में औरत को बकदरे जरूरत, बकदरे जरूरत, सब मेरे अल्फाज की कैद को याद रखिएगा, ऐसा नहीं कि कैद सब खत्म हो जो कह रहा हूं, ऐसा ना कर दीजिएगा, बकदरे जरूरत खर्च के लिए औरत निकाल सकती है, ये उसका खर्चा है। गाली देना, बुरा कहना, ये सब जुल्म है औरत, इसीलिए जरर मुजिबे फस्ख है, जरर काज है डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज का। अगर औरत को किसी तरह का आप जहनी, जिस्मानी, रूहानी कर्ब पहुंचाएं, नुकसान पहुंचाएं, तकलीफ पहुंचाएं, तो औरत उसकी बुनियाद पर फस्खे निकाह का मुतालबा कर सकती है। लिहाजा अगर आपने औरत को गाली दी, उसके बाप माँ को गाली दी, उसको खाना खर्चा सही तौर पर नहीं दिया, उसको कभी आपने चेहरे पे मार दिया, मारना भी हल्की तादीब, जिसको कल मैं बता चुका हूं आपसे, रूमाल से या मिसवाक से, इसकी भी इजाजत कहां है और कहां नहीं ये जान लीजिए। मसला ये है कि अगर औरत आपको अपने नफ्स पे कुदरत ना दे, काबू ना दे, या आप कहें उसको कि मेरे लिए बनो संवरो, अच्छे कपड़े पहनो, खुशबू लगाओ, बनाओ सिंगार करो, अगर इससे वो इनकार करे तो उस सूरत में आपको हल्की तादीब की इजाजत दी गई है। लेकिन कहें कि मेरे दोस्तों के लिए बनो संवरो, जो आज का आम रिवाज है, मेरे पास तो जैसी भी रहो मैली कुचैली, लेकिन मेरे फुला दोस्त आने वाले हैं, तुम्हें उनकी खातिर करना है, उनको रिसीव करना है, इसलिए जरा अच्छे कपड़े पहनकर तुम बन संवर कर उनके पास आओ, औरत को इनकार करना चाहिए, आपकी बात नहीं मानना चाहिए इस सूरत में। इसलिए कि ला ताअत लि मखलूकिन फी मासियतिल खालिक, खालिक को नाराज करके मखलूक की बात नहीं मानी जाएगी। एक मसला लिखा है लोगों ने कि नमाज अगर बीवी ना पढ़ती हो तो, इसमें उलमा की दो राय है, एक राय यह है कि तादीब कर सकता है, दूसरी राय यह है कि नहीं कर सकता, और यही कवी कौल है। यानी नमाज के लिए समझा तो सकते हैं आप, लेकिन नमाज छोड़ने पर बीवी की मार पिटाई शुरू कर दें, इसकी भी इजाजत नहीं दी है शरीयत ने आपको, और यहां इसकी क्या जरूरत है, औरतें तो बेचारी पढ़ती हैं, आप ही पढ़ते हो या ना पढ़ते हो मामला दूसरा है, उल्टा है कुछ, वो तो गरीब पढ़ लेती हैं। तो ये है जनाब, उसके बाद आइए आगे, बस किसी तरह का जरर पहुंचाना, इसकी इजाजत आपको नहीं दी जा सकती। अगर आपने उसको घर से निकाल दिया, इस पर वो दरख्वास्त दे सकती है। अगर आपने उसको नान नफका नहीं दिया, दे सकती है। अगर आपने उसको मारा पीटा, अच्छा तकरार भी जरूरी नहीं, एक बार बार मारा हो तभी निकाह फस्ख होगा, नहीं, एक बार मारने पर भी फस्ख निकाह हो सकता है। अल्लाह ताला ने औरत के बहुत हुकूक दिए हैं, मैं अगर सारी बात बताऊं तो पता नहीं आप परेशान हो जाएंगे, और बीवियों को तो हरगिज जाके नहीं सुनाएंगे आप। आपको उसके खाने पीने का इंतजाम करना है और खाना पका हुआ इंतजाम करना है। औरत शरान इसकी पाबंद नहीं है, आपका खाना पकाना तो बहुत दूर की बात है, उसको भी खाना पका हुआ मिलना चाहिए, यानी आदमी का इंतजाम कीजिए उसे खाना पका दे। इसीलिए अगर आप माशी तौर पर इस पोजीशन में हैं और औरत भी एक ऐसे माहौल से आई है, तो वहां आपको एक खादिम भी देना होगा, उसको बाजार का काम करने के लिए एक खादिमा भी देनी होगी, घर का इन कामों को अंजाम देने के लिए। औरत अखलाकी तौर पर चाहे आपके लिए जान दे दे, कानूनी तौर पर आप उसको मजबूर नहीं कर सकते कि तू मेरा खाना पका। और सुकना और रिहाइश का मामला भी सुन लीजिए, औरत अगर इसरार करती है कि मुझे ऐसा घर चाहिए, ऐसा कमरा चाहिए, ऐसा मकान चाहिए जिसमें आपके घर वाले लोग ना हों, तो कहते हैं सुकना खालिन अन अहलिही, ऐसी रिहाइश आपको उसको देनी पड़ेगी जिसमें उसकी प्राइवेसी कायम रहे, वो तन्हा रह सके, वो इसके लिए पाबंद नहीं है कि आपके पूरे खानदान के साथ रहे।
ज़ाबता तो यही है, राबते में जो हो जाए, मोहब्बत है और राबता है तो गुजर तो करते ही हैं लोग, मैं उसको मना नहीं करता, लेकिन जहां पर ज़ाबते और कानून का सवाल पैदा होगा और वो काजी के पास ये दावा करेगी कि साहब ये 50 आदमियों के साथ मुझे रहने पर मजबूर करते हैं, मेरी प्राइवेसी मजरूह होती है, मुझे अलहदा रिहाइश चाहिए और आप दोनों का स्टेटस ऐसा है, तो मैं हुक्म दूंगा इस बात का कि उसके लिए ऐसा इंतज़ाम किया जाए बहैसियत काजी, शरीयत ये कहती है। अगर इन हुकूक़ की अदायगी आप नहीं करते तो अदम अदाए हक़ ज़ौजियत, अदम इन्फाक, ज़रर रसानी मिन जानिब ज़ौज, ज़द व कोब मिन जानिब ज़ौज, ये वो सारे असबाब हैं जिनकी बुनियाद पर औरत अपना निकाह काजी के यहाँ से फस्ख करा सकती है। इन चीज़ों को वो साबित करेगी और सबूत के बाद ये निकाह फस्ख कर दिया जाएगा। दूसरी चीज़ है जिसका ताल्लुक इस बात से है कि क्या सही तौर पर मियाँ बीवी की इज़्दिवाजी ज़िंदगी गुजारने का इम्कान है कि नहीं। औरतें ऐसी भी हो सकती हैं दोस्तों जो सारा बदन शौहर का कोढ़ से गल गया हो तब भी उसको वो अपने कलेजे से लगाकर और अपनी गोद में रखकर उसकी तीमारदारी करे, ये मोहब्बत की बात है। कानून का सवाल ये है कि अगर कोढ़ और जजाम शौहर का हो और औरत ये कहे कि मैं इसके साथ नहीं रहना चाहती हूँ, मेरी तबीयत को कराहियत होती है, इसकी बुनियाद पर निकाह फस्ख हो जाए। इसी तरह बरस का मर्ज हो तो अगर शौहर हक ज़ौजियत जिनसी रिश्ता कायम करने के लायक नहीं है तो औरत दरख्वास्त देगी शौहर को 1 साल का मौका दिया जाएगा, इलाज कराओ, अगर 1 साल के इलाज में ठीक हो जाता है ठीक है, नहीं तो अलहदा कर दिया जाए। अगर शौहर छोड़कर कहीं चला गया, उसकी दो सूरतें, ऐसा लापता हुआ कि पता नहीं कि जिंदा है कि मर गया, इसको मफकूदुल खबर कहते हैं, और अगर इस तरह गायब हुआ पता तो है, सुनने में आता है कि बंबई में है, सुना दुबई में है, सुना कलकत्ते में है, सुना दिल्ली में है, लेकिन पता नहीं मिल पाता, कोई आने जाने वाला कहीं देख लेता है, यानी जिंदा होने का तो पता है लेकिन मुतय्यन मुकाम पर उसका पता नहीं, इसको गायब गैर मफकूद कहते हैं, गायब है लेकिन मफकूद नहीं है। अगर मफकूदुल खबर है, लापता है, उसके जिंदा और मुर्दा होने का पता नहीं, तो असल फिक्हे हनफी तो ये है कि उसको मुर्दा होने का हुक्म कि मर चुका वो, उसको डेड डिक्लेयर करने के लिए ज़रूरी है कि ऐसी उम्र उसकी आ चुकी हो कि जिस उम्र में उसके हम उम्र लोग ख़त्म हो चुके हों, या हर दौर की जो औसत उम्र होती हो वो गुजर चुकी हो। मसलन वो 40 बरस की उम्र में गुजर गया, अब 60 बरस की उम्र तक तकरीबन उसके हमजोल ख़त्म हो गए, तो हम 20 बरस इंतज़ार करेंगे तब उसको मुर्दा डिक्लेयर करेंगे। मुर्दा डिक्लेयर करने के साथ बहुत से अहकाम मुतालिक हैं। मरने वाला अगर मर जाता है तो उसका तरका बंटता है, उसकी बीवी बेवा हो जाती है, वो जिस दिन मरा उस दिन के बाद से अपने बाद में मरने वालों का वारिस नहीं होता, पहले मरने वालों का वारिस होता है। तो अगर एक शख्स को हम आज डिक्लेयर कर दें कि वो मर गया, तो आज से उसकी बीवी बेवा, उसके तरके का बंटवारा आज जो वारिस उसके जिंदा हैं उनके बीच होगा, और आज से पहले जो लोग मर चुके हैं उसमें वो खुद वारिस होगा, आज के बाद जो मरेंगे उसमें वो वारिस नहीं होगा। इतने किस्म के मसाइल मुतालिक होते हैं, तो तरके के बंटवारे में इतना प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन बीवी के मामले में बहुत टेढ़ी बात है। अब वो 10 बरस गायब है, जवान औरत, अब बीवी की जवानी में वो लापता हो गया, अब 30 बरस, 40 बरस, 50 बरस उसको इंतजार कराने का मतलब है उसको बुढ़ी कर दें, और फिर पता नहीं कितनी बुराइयां पैदा होंगी, फिर उसके मेंटेनेंस का कौन इंतजाम करेगा। इस मसले में यानि जो शख्स मफकूदुल खबर हो, उसके जिंदा या मुर्दा होने का पता नहीं है, ऐसे शख्स के बारे में हम लोगों ने फिक्हे मालिकी को इख्तियार किया है, यानि जिस दिन लड़की ने मुकदमा हमारे यहाँ दायर किया उस दिन से हम 4 साल उसको हमारे पास मुकदमा करने,
अब डेट ऑफ एप्लीकेशन और यौम खुसूमत जिसको हम लोग कहते हैं, मुकदमा दायर होने की तारीख से फिर 4 साल उसको इंतजार कराएं तो और बुराई में फंसेगी। तो हम इस बात की तहकीक करते हैं कि शौहर जो गायब हुआ उसने उसके लिए खाने पीने वगैरह का नफ़के का इंतजाम किया है या नहीं, यानी ऐसी जायदाद और प्रॉपर्टी छोड़ कर गया है या नहीं जिससे औरत का मेंटेनेंस हो सके, एक शर्त। दूसरी शर्त यह है कि औरत उम्र के किस मरहले में है और किस तरह के माहौल में है। अगर बगैर शौहर के रहे तो बदकारी और बुराई का शिकार तो नहीं हो जाएगी, जिना में मुब्तला हो जाने का खतरा तो नहीं है। अगर ऐसी सूरत है कि खौफ है जिना में मुब्तला हो जाने का, या शौहर की ऐसी प्रॉपर्टी नहीं है जिससे उसके खाने पीने और नफ़के का इंतजाम किया जा सके, तो ऐसी सूरत में हम फौरन निकाह फस्ख कर देंगे बवजह खौफ जिना या बवजह अदम इन्फाक, चूंकि नफ़के का कोई इंतजाम नहीं है, फौरन निकाह फस्ख कर देंगे। उस वक्त हम उसको 4 साल इंतजार करने पर मजबूर नहीं करेंगे। यह है उसूल शरीयत का। बस मफकूदुल खबरी की बुनियाद पर या गायब गैर मफकूद होने की बुनियाद पर भी हम निकाह फस्ख कर देंगे अगर औरत के लिए मेंटेनेंस का इंतजाम नहीं है या औरत की इज्जत और आबरू खतरे में है, इसलिए कि रफ़े फितना, फितने को दूर करना काजी का फरीजा हुआ करता है। ये और इस तरह के मुख्तलिफ असबाब व हालात हैं जिनमें औरत अपना निकाह फस्ख करा सकती है। बशर इस्लामी ने एक मुकम्मल इंतजाम हमें दिया है, मोहब्बत के साथ निबाह हो उसका, और मोहब्बत और खुशगवारी के साथ निबाह ना हो सके इसका, दोनों बातों का इंतजाम शरा ने किया है, औरत को मजबूर किसी हालत में नहीं किया है। बाद शौहर साहिबान कहते हैं कि न हम रखेंगे न तलाक देंगे, सड़ा देंगे। ये सड़ा देंगे क्यों कहते हैं? अपनी जिहालत में कहते हैं, वो समझते हैं कि अगर मैं तलाक नहीं दूं तो औरत के लिए नजात का कोई रास्ता नहीं। लेकिन इस्लाम ने अदल के उसूलों को सामने रखते हुए औरत को अलाहदगी का अख्तियार दिया है। बस मेरे दोस्तों, जरूरत इस बात की है, सब कुछ हो सकता है, जरूरत इस बात की है कि आपकी जो मिशनरी हो कवानीन शरीयत को नाफिज करने की, वो आपके पास मौजूद हो। हुकूक तो सब हैं औरत के, लेकिन औरत के इन हुकूक को आसानी से निभाएगा कौन? सरकारी कचहरियों में जाए तो उसको हजारों रुपए का खर्च, वकीलों का तख्ते मश्क बने, झूठी गवाहियां पेश हों। बुजुर्गान मोहतरम, इसलिए हमारा फरीजा है कि अगर हम किसी इस्लामी हुकूमत में हैं, सुभान अल्लाह, वहां काजी का निजाम होगा, नहीं है तो फुकहा ने लिखा है कि फी बिलादिन तगल्लब अलैह अल कुफार का कुरतबत व बलंसियत अल आन यजब अल मुस्लिमीन अन यत्तफिकु अला वाहिद मिनहुम युवल्ली काजियन औ यकूनु हुवल्लज़ी यक़्ज़ी बैनहुम। हर वो आबादी जिन पर कुफार का गलबा हो चुका हो, जैसे कुर्तुबा और बलंसिया यानी उंदलुस स्पेन के शहर, उनका हवाला दिया है अल्लामा इब्ने हुमाम ने, कहते हैं कि वहां पर मुसलमानों पर वाजिब है कि अपने में से किसी को अमीर बना लें और वो अमीर उनके लिए काजी मुकर्रर कर दे जो उनके आपसी मुकदमात का फैसला शरीयत के मुताबिक किया करे। इसलिए हर शहर में काजी का तकर्रुर जरूरी है। सरकार ऐसी हमारे पास नहीं है, कोई हर्ज नहीं, मुसलमानों को अपनी रजामंदी से अपने ऊपर काजी मुकर्रर करना चाहिए। वयसीरुल काजी काजियन बतराजिल मुस्लिमीन, और मुसलमानों की बाहमी रजामंदी से भी काजी काजी हो जाता है और उसका फैसला शरअन नाफिज होगा। मुसलमानों के लिए इसकी इजाजत नहीं होगी कि वह उसके फैसले से गुरेज करें। मा कान लिमुमिनिन वला मुमिनतिन इजा कदल्लाहु व रसूलुहु अमरन अन यकून लहुमुल खियरतु मिन अमरिहिम। भाइयों, ये न देखो उसके पास फौज नहीं है, पुलिस नहीं है, एग्जीक्यूट करने वाली ताकत नहीं है, ये देखो कि तुम मोमिन हो कि नहीं। पहला सवाल है, तुम्हारे अंदर ईमान है कि नहीं।
تم اگر مسلمان ہو اور حضور اقدس جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ تمہارے سامنے آئے تو کیا تمہارے لیے اس بات کی گنجائش ہے کہ تم حضور کے فیصلے کو نظر انداز کر دو, اس کے بعد مسلمان باقی رہو گے؟ نہیں رہ سکتے. اسی لیے کہا گیا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم, اے مسلمانوں اللہ کا حکم مانو, رسول کی بات مانو اور اپنے سردار امیر کی بات مانو. آگے کہا گیا آپ سے کہ اگر تمہارے بیچ کسی بات میں جھگڑا ہو جائے فردوہ الی اللہ والرسول, اس کو اللہ رسول کے پاس لے جاؤ. کب؟ جب اللہ رسول کے پاس طاقت ہو. نہیں, ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الاخر, اگر تمہارا اللہ پر اور آخرت پر ایمان ہے تو تمہیں لگ سکتا ہے کہ قاضی کے فیصلے میں میرا نقصان ہے, مگر یہ حقیقتاً نقصان نہیں ہے. ذالک خیر و احسن تاویلا, دیکھنے میں تمہیں گھاٹا محسوس ہو لیکن حقیقت میں وہی فیصلہ جو قاضی نے اللہ اور رسول والا کیا ہے وہی تمہارے لیے بہتر ہے اور انجام کے اعتبار سے اچھا ہے. اور فرمایا گیا کہ ما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ, کسی مسلمان مرد کو اور کسی مسلمان عورت کو اپنے معاملے میں کوئی اختیار ہی باقی نہیں رہتا ہے جب اللہ اور اس کے رسول نے کوئی فیصلہ کر دیا. انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى اللہ ورسوله لیحکم بینہم, جب اللہ اور رسول کی عدالت میں کسی مسلمان کو پکارا جائے کہ آؤ اللہ اور رسول کا فیصلہ لے لو اپنے جھگڑے میں, مدعی کو نوٹس کیا ہم نے کہ آؤ تم پر تمہاری بیوی نے مقدمہ کیا ہے, فیصلہ تم کو یہاں سے لینا ہوگا, تو ایک مومن کا جواب کیا ہونا چاہیے؟ سمعنا واطعنا, ہم نے سنا اور ہم نے مانا, اس کے لیے فرار کی کوئی گنجائش نہیں. قرآن کہتا ہے فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. اے رسول, آپ کے رب کی قسم, اللہ تعالیٰ اپنی قسم کھاتے ہیں لیکن اپنے کو اپنی قسم کھا کر نہیں کہتے, کہتے ہیں رسول آپ کے رب کی قسم, یہ لوگ مومن نہیں ہو سکتے جب تک ہر جھگڑے میں آپ ہی کو اپنا حاکم نہ مان لیں اور آپ کے فیصلے کو دل کی گہرائی سے مانیں, ذرا بھی دل میں تنگی محسوس نہ کریں اور پوری خوش دلی کے ساتھ سر تسلیم خم کر دیں آپ کے فیصلے کے ساتھ. قرآن ہی کہتا ہے من یشاقق اللہ من یشاقق الرسول ویتبع غیر سبیل المؤمنین نولہ ما تولا ونصلہ جہنم وساءت مصیرا, جو رسول کے رستے سے ہٹ کر رستہ اختیار کرے اور اہل ایمان کے رستے سے ہٹ کر رستہ اختیار کرے اس کو ہم جہنم میں داخل کریں گے اور جہنم بدترین ٹھکانہ ہے. بس اے مسلمانوں, قاضی کے فیصلے کو منوانے کے لیے مسلمانوں کے اندر کا ایمان ضروری ہوگا, اور میں مایوس نہیں ہوں, آج بھی اہل ایمان اور اہل اسلام جب ان کو کہا جاتا ہے کہ یہ ہے اللہ کا فیصلہ اور یہ ہے رسول کا فیصلہ تو سر جھکاتے ہیں. پس لوگوں, اس کی گنجائش نہیں ہے ہمارے لیے کہ ہم اہل اسلام ہو کر, مومن ہو کر بھی اپنے خدا اور اپنے رسول کے فیصلوں سے روگردانی کریں. اس لیے ہماری بنیادی ذمہ داری یہ ہے, ہم میں سے ہر شخص کی, آپ جس علاقے کے بھی رہنے والے ہوں, اپنے اپنے علاقے میں اس بات کو پہنچائیے کہ چاہے میرا ظاہری نفع ہو یا نقصان ہو, ہم تو اس فیصلے پہ عمل کریں گے جو اللہ اور رسول کا ہے, اور اللہ اور رسول کے فیصلے کو نافذ کرنے والی مشنری قضا کا نظام ہے, ہم ہر علاقے میں قاضی مقرر کریں گے. ہندوستان میں قوانین شریعت کی حفاظت کا یہ بہترین راستہ ہے کہ مسلمان یہ طے کر لے کہ کیا قانون بنتا ہے سرکار کا, اس سے ہمیں بحث نہیں, ہم اپنے سماج میں اس شریعت کو نافذ کریں گے جو اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے تھے. دوستو, میری ان چند گزارشات کو محفوظ رکھیے, محض ہمارے دوست منیری صاحب کے اصرار پر میں اس وقت حاضر ہوا ہوں اور کل انشاءاللہ میں چلا جاؤں گا. دعا فرمائیے کہ اللہ تعالیٰ اس سفر کو ٹھیک رکھے.
اور اپنے کرم سے آئندہ بھی دین کی خدمت انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے. پھر ہم لوگ ملیں گے انشاءاللہ, کبھی یہاں ملیں گے کبھی اپنے وطن میں ملیں گے, پھر باتیں ہوں گی, یار زندہ صحبت باقی. یہ دعا کر لیں. کچھ کر رہا ہے, کچھ پوچھنا ہے کسی کو تو پوچھ لیجیے. ہاں چلائیے. یہ پوتے کی وراثت کے بارے میں کن صاحب کا سوال ہے؟ یہ تو بہت لمبا کام ہے مولانا. اچھا خیر, پہلا سوال ہے یہ پوتے کی وراثت کا معاملہ ہے. بات یہ ہے بہت لمبی, لیکن بہرحال مختصراً سمجھا دوں. سب سے پہلی بات یہ سمجھنا ہے کہ ہر حال میں پوتا محروم ہوتا ہے, یہ بات غلط ہے. ہر حال میں پوتے کو نہیں ملتا ہے اسلام میں, یہ بات صحیح نہیں. اگر ایک شخص مرا, اس نے بیٹی چھوڑا اور پوتا چھوڑا, بیٹی چھوڑا, ایک دو تین بیٹیاں یا اور پوتا, تو پوتے کو ملے گا. بیٹا بیٹی نہیں چھوڑا, جب بھی پوتے کو ملے گا. دسیوں صورتیں ایسی ہیں, بلکہ سبھی صورتیں ایسی ہیں جس میں پوتے کو حصہ ملے گا, سوائے ایک صورت کے. وہ کیا ہے کہ مرنے والے نے پوتا تو چھوڑا ہی ہے, بیٹا بھی چھوڑا ہے. اگر بیٹا موجود ہے تو پوتے کو نہیں ملے گا. وہ بیٹا ہو سکتا ہے اس پوتے کا باپ ہو, تب تو آپ لوگوں کو اعتراض ہی نہیں ہو سکتا. اور ہو سکتا ہے کہ اس پوتے کا چچا ہو, اس وقت نہیں ملے گا. سب سے پہلا سوال یہ ہے کہ پوتے کو دلوانے کے لیے کیوں بے چین ہیں آپ؟ اگر جو صاحب سوال کر رہے تھے وہ اگر سامنے ہوں تو مجھے زیادہ آسانی, لیکن خیر چلیے میں سمجھائے دیتا ہوں. اکثر و بیشتر اس کے پیچھے جذبہ رحم ہوتا ہے, اکثر و بیشتر اس کے پیچھے جذبہ رحم ہوتا ہے کہ قابل رحم ہے, اس کا باپ مر چکا ہے, یتیم ہے, اس کو ملنا چاہیے. حالانکہ ضروری نہیں کہ یتیم ہو, ہو سکتا ہے کہ پوتا خود بہت بڑا بزنس کر رہا ہو, باپ اس کا کم عمری میں مر گیا اور بیٹے اور وہ دادا کے ساتھ رہا, پلا, پڑھا لکھا, کاروبار کیا, بزنس میں لگا, خود اپنا کاروبار کیا, تو بڑا رحم آتا ہے آپ کو کہ ہائے اس کو نہیں ملا. حالانکہ ضروری نہیں کہ وہ قابل رحم ہو ہی. ایک صاحب نے ایک شادی کی جوانی میں, اس سے ان کے دو بیٹے ہوئے, دونوں بیٹے کافی بڑے ہوئے, پھر ان کے پوتے ہوئے, اور وہ پوتے بھی بڑے ہو کر کے اپنا کما رہے ہیں, اپنا الگ بزنس کر رہے ہیں, بڑے خوش خرم ہیں. دوسری شادی انہوں نے ذرا عمر ڈھلنے کے بعد کی, اور اس سے چھوٹے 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 تین چار پانچ بچے ہیں. اب وہ مر جاتے ہیں, اب آپ چاہتے ہیں کہ اس پوتے کو حصہ دلوا دیں. جو پوتا اس وقت لکھپتی ہے اور وہ جو چھوٹے چھوٹے بچے یتیم اس کے بیٹے ہیں, ان پر آپ کو رحم نہیں آتا, اس کا حصہ کم ہو جاتا ہے. اس کو کیوں نہیں دلوانا چاہتے آپ؟ تیسری شکل یہ ہے صاحب, سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی شخص کچھ چھوڑ کر نہیں مرتا, اس پوتے کی زندگی کیسے گزرتی؟ ارے بھائی, سینکڑوں, سو میں سے 70-80 لوگ تو غریب ہی مر جاتے ہیں. ارے 25-30 ہی تو سرمایہ دار مرتے ہیں. تو اس دادا کا پوتا, جس دادا نے ترکے میں کچھ نہیں چھوڑا ہے, اس کے پوتے کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ چلیے آگے چلیے, یہ سب چیزیں آپ ذہن میں کو کھولتے ہوئے چلے چلیے آگے. اگر مسئلہ یہی رکھا جائے
کہ رحم کے قابل جو ہو اس کو دیا جائے. قانون تو قانون ہوگا, قانون تو کلی ہوگا, اصولی ہوگا. زید عمر بکر کو دیکھ کے تو قانون نہیں بنے گا, قانون تو کلی ہونا چاہیے نا, اس میں ٹوٹلیٹی ہونی چاہیے, کسی اصول قاعدے کا پابند ہونا چاہیے قانون کو. تو کاز کیا ہے, وجہ کیا ہے وراثت کی, ترکہ کیوں ملے کسی کو, اگر اس کی علت قابل رحم ہونا قرار دیا جائے دوستو تو آپ کا ترکہ ہر اس شخص کو ملنا چاہیے جو قابل رحم ہو, چاہے آپ کا بیٹا ہو یا پوتا ہو یا نہ ہو. اس کے لیے آپ تیار ہیں؟ کوئی تیار نہیں اس کے لیے. بھٹکل شہر کے غریب لوگوں کو آپ کا روپیہ بانٹ دیا جائے, آپ کا بیٹا تو خود کما کے لکھپتی ہے, یہ کاز تو آپ تیار نہیں, یہ علت وراثت کی آپ ماننے کو تیار نہیں. چلیے رشتہ داری لگا دیجئے کہ قابل رحم ہو اور رشتہ دار ہو, تو پھر آپ کے رشتہ داروں میں جو سب سے زیادہ قابل رحم ہو اس کو ملنا چاہیے, اور اس کو زیادہ ملنا چاہیے, اور چاہے آپ کا بیٹا ہی کیوں نہ ہو لیکن وہ کم قابل رحم ہے اس کو کم ملنا چاہیے. کوئی دلیل ہو, کوئی علت ہونی چاہیے پیچھے. اس لیے دوستو دراصل یہ کوئی علت نہیں. اسلامی شریعت نے بنیاد جس چیز کو رکھا ہے اس کو دیکھیے. اور کتنے وہ لوگ جن کو کچھ نہیں ملا تھا, سیلف میڈ لوگ, اپنے ذریعے خود بنے اور انہوں نے بڑی دولت کمائی. آپ کے خاندان میں بھی جو سب سے پہلا آدمی دولت مند ہوا ہوگا وہ بے دولت تھا, اپنی کوشش و محنت سے اللہ نے اس کو دولت عطا فرمائی. تو توکل, اللہ پہ بھروسہ اور اپنی کوشش و محنت سے کمانا, یہ اسلام اس کی ہمت افزائی کرتا ہے. اسی لیے اسلام میں وراثت کے ذریعے دولت بڑھتی جاتی ہے, ہندوؤں کی طرح اکٹھا نہیں ہوتی, بڑھتی جاتی ہے. لکیلا تکون دولتن بین الاغنیاء, دولت کا ارتکاز اور کنسنٹریشن اس کو اسلام پسند نہیں کرتا ہے اور نہ اس کو بنیاد سمجھتا ہے. آگے چلیے, اصلی وجہ میں اب آپ کو بتاتا ہوں. یہ تو تھوڑی سی تفریح رہی, اب آگے سمجھیے. اصل مسئلہ یہ ہے دوستو کہ مال انسان کے حق میں, ہاتھ میں امانت ہے اللہ کی. خوب توجہ سنیے گا تو بات سن جائے گی, وقت میرے پاس کم ہے, زیادہ تفصیل میں نہیں جاؤں گا میں. مال کسی بھی انسان کے حق میں امانت ہے. اس امانت کو خرچ کرنے کا حق اللہ نے آپ کو دیا ہے. کب تک؟ جب تک آپ زندہ ہیں. آپ کی موت آئی اور مال آپ کے قبضے سے گیا, کس کا ہوا مال؟ کس کا ہوا؟ نہیں, ورثہ کا نہیں ہوا, یہی سمجھانا ہے, اللہ کا ہو گیا. جس کے ہاتھ میں امانت جس نے دیا تھا اسی کو لوٹے گی کہ دوسرے کو چلی جائے گی؟ بولیے بھائی, اب میں نے آپ کو 100 روپے دیے تھے کہ بھائی خرچ کریے گا, جو بچے گا تو پھر جو بچے گا سو مجھے لوٹے گا یا آپ کے بیٹوں کو چلا جائے گا؟ آپ کے بیٹوں کو نہیں جائے گا, مجھے لوٹ جائے گا. جس نے دیا ہے اس کی چیز ہے. اب وہ قانون بناتا ہے کہ یہ لوٹا تو اب فلاں فلاں کو اس کو اسی حساب سے بانٹ دیجئے. یہ بنیادی فرق ہے ہندو قانون وراثت اور اسلامی قانون وراثت میں. اسلامی قانون وراثت کی بنیاد یہ ہے کہ مالک مال کا اللہ ہے, آدمی امین ہے, جب تک زندہ ہے اللہ کے حکم کے مطابق اس کو مصرف لینے کا اختیار ہے. جس دن مرا مال اس کے ہاتھ سے نکل گیا, اب اللہ کی طرف لوٹ گیا. اسی لیے اللہ نے کہا ہے کہ میں خیر الوارثین ہوں. اب سمجھیے آیت کا مطلب کیا کہا اللہ نے, کہ میں بہترین وارث ہوں. اصلی وارث کون ہے؟ اصلی وارث تو اللہ ہے, ہر مرنے والے کا مال اس کو لوٹ جاتا ہے, اس لیے اس نے اپنے کو وارث کہا ہے کہ میں خیر الوارثین ہوں, مجھے یہ مال لوٹ کے چلا آتا ہے. تو اصلی وراثت کس کی ہو گئی؟ اللہ کی ہو گئی. اچھا سنیے, جب آپ, اسی لیے ایک مسئلہ اور سنا دوں کہ مرنے کے بعد آپ کا ورثہ جو بٹے گا تو لڑکے کو کتنا ملے گا؟ 2 حصہ, اور لڑکی کو کتنا ملے گا؟ 1 حصہ. اور اگر آپ زندگی میں اپنے خود بانٹ دینا چاہیں مال تو کیسے بانٹیے گا؟ حکم ہے برابر برابر بانٹو. کیا حکم ہے؟ اگرچہ آپ تو بیٹیوں کو محروم ہی کرتے ہیں کہ داماد کے گھر چلا جائے گا پیسہ, لیکن مسئلہ کیا ہے
कि अगर कोई शख्स अपनी जिंदगी में अपनी जायदाद को अपने औलाद को दे देना चाहता हो, बांटना चाहता हो, तो उसको बेइंसाफी नहीं करना चाहिए, चाहे बेटा हो चाहे बेटी हो, दोनों को बराबर बराबर दे दे। अल्लाह का अल्लाह ताला फिर जिसको जितना भी कम दे ज्यादा दे उस पर किसी को एतराज का कहां हक पहुंचता है। लेकिन जिंदगी में आपको बराबर बराबर देना होगा, बेटी को भी और बेटा को भी। और ये जो मसला सुनते होंगे फलाने फला को आग कर दिया, ये भी मुहमल है, एकदम बिल्कुल जिहालत की बात मशहूर है। लोग क्या समझते हैं कि बाप ने अगर आग कर दिया तो बेटे को हिस्सा नहीं मिलेगा, गलत बात है, समझा। इसलिए कि आप थोड़ा ही हिस्सा देते हैं कि आप हिस्से को रोक देंगे कि मेरे बाद ना मिले मेरे बेटे को, हिस्सा देता है अल्लाह। इसलिए जनाबे वाला आपको किसी बेटे को अपनी जायदाद से महरूम कर देने की अगर वसीयत कर देंगे आप, तो वो वसीयत बातिल होगी, उस वसीयत का शरीयत और कानून में कोई एतबार नहीं होगा। समझ में आ रही है, अरे हैं बात लंबी हो जा रही है। मुख्तसर कैसे होगा ये मसला, मुख्तसर वाला है ही नहीं, मुख्तसर कैसे, बात ही समझ नहीं आएगी। लोग ये सब रख लीजिए भाई, इसी मसले को मैं खाली कर देता हूँ। इसीलिए जब आप मरजुल मौत में मुबतला होते हैं, मरजुल मौत में जब आप मुबतला होते हैं तो आपका हक महदूद हो जाता है, लिमिटेड हो जाता है। क्या यानी? सिर्फ 1/3 की वसीयत आप कर सकते हैं, 2/3 पूरा पूरा चाहे किसी को आप वसीयत कर दें नहीं कर सकते। आपका जब जिंदगी से रिश्ता कमजोर होता है, मरजुल मौत जिस मरते हैं जिस बीमारी में, उसमें आपका इख्तियार महदूद कर दिया अल्लाह ताला ने कि 1/3 में ही आपकी वसीयत नाफिज होगी, उससे ज्यादा वसीयत नहीं चल सकती। समझ रहे हैं सब इस्लामी कानून की अलामतें कि नहीं? एक ही रूट है, उसी के मातहत सब चल रहा है। और जैसे ही जिंदगी का रिश्ता टूटा वैसे ही आपका सारा इख्तियार खत्म। अब अल्लाह ताला जिसको चाहे दें, उसके लिए कुरान शरीफ में यूसीकुमुल्लाह फी औलादिकुम लिखा हुआ है। तीसरी बात समझिए, मिल्कियत, प्रॉपर्टी राइट जिसको कहते हैं, यह है हुर्रियत तसर्रुफ। इसकी इस्तलाही तारीफ है हुर्रियत तसर्रुफ, यानि जिसको मालिक बनाया गया है उसको टोटल उसमें तसर्रुफ का इख्तियार दिया गया है, उसके इस इख्तियार को लिमिट नहीं किया जा सकता, और उसकी मर्जी के बगैर उसके इस इख्तियार में कोई दूसरा शख्स हिस्सेदार नहीं बन सकता। बस एक मुसलमान जब अपनी चीज का मालिक बना, जब तक वो जिंदा है उसकी रजामंदी के बगैर बेटे साहब समझे कि मैं उसमें हिस्सेदार हूं, गलत है। हिंदू थ्योरी दूसरी है, उनका कानून यह है कि बाप की जिंदगी ही में बेटा वारिस हो जाता है, बेटा मालिक हो जाता है। इसीलिए जो मौरूसी जायदाद उनके यहां आती है प्रॉपर्टी, उसको बाप अपनी मर्जी से बेच नहीं सकता, जो बेटा है वो भी उसमें हिस्सेदार है। और ये सूरत हाल में तो वो बेटे को बाप की जिंदगी में मालिक मान लेते हैं। इसलिए बाप अगर मर गया तो अगर बेटा मर गया तो बेटे का वारिस यानी पोता उसकी जगह पर वो भी मालिक हो जाता है। शरीयत इस्लामी ये तसव्वुर करती है कि ये गोया बाप की हक मिल्कियत पर सख्त किस्म का हमला है। बाप ने अगर बेटे को दिया नहीं तो बेटा मालिक नहीं हुआ, और जो दे दिया उसमें बेशक बेटा मालिक हुआ तो पोता भी हिस्सेदार उसमें हो जाएगा। इसलिए इस्लामी नुक्ते नजर से बाप की जिंदगी में उसका वो बेटा जो उसके जिंदा रहते हुए मर गया था, बाप की प्रॉपर्टी में कोई हक नहीं रखता। जब नहीं रखता तो बाप के वास्ते से बेटे की तरफ ये हक ट्रांसफर नहीं होगा। अच्छा, जितने लोग पूछते हैं हमसे ये इतराज, वो पोते के लिए पूछते हैं, नाती के लिए कोई नहीं पूछता। जो बेटी मर गई हो बाप की जिंदगी में उसकी औलाद के लिए क्यों परेशान नहीं है आप?
जितनी परेशानी है वो पोते के लिए है, नवासे के लिए बिल्कुल नहीं। क्यों साहब? मालूम हुआ कि कुछ दाल में काला है। खुलासा यह है गुफ्तगू का दोस्तों कि कानून को कुल्ली होना चाहिए। अगर इस कानून को आप ताबे बना देते हैं रहम के, तो जज्बे रहम का कानून नहीं चल सकता हक वरासत में। इस्लाम ने इल्लत बनाई बताई है कराबत। कराबत जो है वो है दरअसल इस्लाम में इल्लत, या जौजियत है इल्लत वरासत। बीवी को मिलेगा, शौहर को मिलेगा, कराबत को मिलेगा। कराबत की दो किस्में चलती हैं। पहले एक हर मय्यित का असल होता है, एक उसकी फरा होती है, उसकी ब्रांच है, उसका रूट। रूट में जाइए तो बाप है और माँ है और दादा है और दादी है। ऊपर चले जाइए और नीचे जाइए तो बेटा है और बेटी है और उसके नीचे चले जाइए। यह है दरअसल कराबत, बुनियाद इस्लाम में वरासत की। अब सवाल यह है कि कई तरह के करबा जमा हो जाएंगे तो क्या करेंगे? फिर दोनों की शाख चलती है, बाप का भाई चचा हुआ, बाप का बेटा भाई हुआ हमारा, बाप का बाप दादा हुआ हमारा। इन सब के मुख्तलिफ हालात में विरासत के उसूल हैं। तो अब अगर एक ही तरह के दो करीबी रिश्तेदार मौजूद हों तो दोनों में बांट दो, दो बेटे मौजूद हैं दोनों में बंट जाएगा। लेकिन अगर एक बेटा हो और दूसरा पोता हो और तीसरा पड़ पोता हो, पोते का बेटा, आपके उसूल पर पड़ पोता और उसके नीचे और उसके नीचे भी जाना चाहिए? इस्लाम कहता है कि नहीं, सबको जोड़ के देखो, जो अकरब हो उसको मिलेगा, जो ज्यादा करीब है वो दूर वाले को महाजिब हो जाएगा, वो रोक देगा, विरासत उसकी तरफ मुंतकिल नहीं होगी। बस अगर एक बेटा मौजूद है और एक मरहूम बेटे का बेटा मौजूद है तो बेटा हिस्सेदार होगा और मरहूम बेटे के बेटे को हिस्सा नहीं मिलेगा। अब आ जाइए उस मसले पर, अखलाकी मसले पर। तो अखलाकी मसला अखलाकी रहता है, कानूनी नहीं बन सकता। उसके लिए जो उसूल है वो ये है कि जैसा कि मैं पहले भी शायद कह चुका हूं, यानी याद नहीं भर रहा, कई तकरीर में कहा है कि इस्लामी नुक्ते नजर से अगर एक पोता छोड़कर मर जाता है दादा, तो अवलन तो दादा को कुछ अगर देखता है कि वो काबिल रहम है, उसकी माली पोजीशन बेहतर नहीं है, चाहे पोता हो या नवासा हो या नवासी हो, उसको वसीयत कर जाए। इसलिए कि वसीयत वारिस के लिए कर नहीं सकता, वो गैर वारिस के लिए करेगा, वसीयत कर जाए, एक तिहाई तक कर सकता है वो। अगर नहीं करके गया तो या तो ये पोते साहब खुद बालिग हैं, जवान हैं, कमा रहे हैं, खटा रहे हैं, तो सिवाय इसके कि इनको ये दुख हो कि दादा वाले माल में कुछ मिला नहीं हमको, उनको जरूरत नहीं, लेकिन दुख है कि दादा वाले माल में नहीं मिला, तो इस दुख का कोई इलाज नहीं है हमारे पास। लेकिन अगर वो मोहताज है, जरूरतमंद है, यतीम है, गरीब है, तो इस्लाम ने उसको बेसहारा नहीं छोड़ा, उसका मेंटेनेंस उसके उन चचा साहब पर फुल्ली पूरा, उसको खिलाना पिलाना पढ़ाना लिखाना कानूनी हक वाजिब कर दिया चचा पर कि तुमको पूरी किफालत उसकी करनी। तो इस्लाम के कानून किफालत में चचा असबे करीब है, वो जनाब वाला कानून नफकात के मातहत उस यतीम लावारिस पोते का पूरी तरह जिम्मेदार है। बाप के मरने के बाद दादा जिम्मेदार था और दादा के मरने के बाद चचा जिम्मेदार है, चचा को उसको पूरा मेंटेनेंस देना पड़ेगा। चाहे दादा से उसको एक पैसा तरके में ना मिला हो तो अपनी जाती कमाई से देना पड़े। अगर ये करिए कि साहब मेंटेनेंस नहीं रखिए चचा पर और हिस्सा दे दीजिए उनको, तो वो 60-70% केसेस जिनमें दादा ने कुछ छोड़ा ही नहीं है,
या छोड़ा है और बराए नाम छोड़ा है, उससे उस पोते की किफालत नहीं हो सकती लोगों। उसकी किफालत का बेहतर बंदोबस्त यह है कि दादा ने कुछ छोड़ा हो या ना छोड़ा हो, लेकिन चचा पर जिम्मेदारी है कि वो गार्जियन है, वो उसके तमाम जिम्मेदारियां अदा करे। चचा हो, भाई हो, दादा का भाई हो, इसी तरह यके बाद दीगरे जितने लोग दूर होते जाएंगे उन दूर वालों पर इसका मेंटेनेंस वाजिब होता जा रहा है। बस किसी भी यतीम को अल्लाह ताला, ये कानूनी हक है, ये अखलाकी नहीं कि दे दें चचा तो एहसान, ना दें तो कोई बात नहीं। नहीं, काजी के यहाँ मुकदमा करके कानूनी तौर पर वो हक अपना वसूल कर सकता है वो बच्चा। बस उस बच्चे की पूरी किफालत। और ये कहिए कि बच्चा कहाँ जाएगा मुकदमा करने को, उसकी माँ दावा कर सकती है। और अगर मान लीजिए माँ भी ना हो तो मोहल्ले के दूसरे लोग भी ये मुकदमा कर सकते हैं काजी के यहाँ कि ये बच्चा यतीम है और इसकी किफालत का इंतजाम नहीं, चचा इसका साहिब इस्तेआत है, इसका मेंटेनेंस से दिलवाया जाए। इतना बड़ा कानून इस्तेआत। तो पूरा कानून सामने रखकर जब किसी मसले को आप गौर करेंगे तो बात समझ में आती है। और इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि कानून विरासत में एक राज रखा गया है, किसी को पता नहीं कि किससे किसको मिलेगा और किससे नहीं मिलेगा। वरना जनाब वाला जो यूरोप में वसीयत वाली बात चल रही है, जब तक वसीयत नहीं किया खूब जनाब वाला उसकी खुशामद हो रही है, विल हो गया आराम से बैठ गए, गिफ्ट हो गया आराम से बैठ गए। कुरान कहता है ला तदरून अय्युहुम अक़रबु लकुम नफ़ा, तुमको पता नहीं कि कौन तुमसे ज्यादा तुम्हारे लिए नफा बख्श हो सकता है। इस चीज को पर्दे में रखा गया है, वक्त बताएगा। आपकी शराफत और आपके अखलाक की जांच है कि आप वरासत और तरके की लालच में अपने मूरिस की खिदमत करना चाहते हैं और क्या पता कि आप ही पहले गुजर जाते हैं। बस दोस्तों, अल्लाह ताला ने जो कानून रखा है यही हक है, अगर इसके खिलाफ होता तो हक हरगिज नहीं होता। यह है बोला।